ललित माधव बाबे विश्व भानु का
ಚಂದನ ಗೌರ ಹರಿ ಕೀ ಜಯ. ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತ ಮಹಾಪುರಾಣ ಕೀ ಜಯ. ತುಳಸಿ ವ್ಯಾಸದೇವ ಮಹಾರಾಜ ಕೀ ಜಯ. ಶ್ರೀ ಹರಿನಾಮ ಸಂಕೀರ್ತನ ಕೀ ಜಯ. ಜಯ ಜಯ ಶ್ರೀ जय श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जीव की जय. जय नित्य लीला कृष्ण विष्णुपाद स्वरूप प्रधान श्रवण विष्णु महाराज की जय. श्रवण विष्णु महाराज पाद की जय. कृपानु गुरु की जय. हरिनाम संकीर्तन की जय. अनंत कोटि वैष्णविंद की जय. राधा संसार राधा मधुर राधा वृंदावन चंद्र की जय. श्रीमद भागवत महापुराणम की जय. जय सुखदेव गोस्वामी मंपाद की जय. प्रखित महाराज की जय. हरिनाम संकीर्तन की गुर प्रेमानंद. बोलो रघुनाथ जी बोलो उनके माइक दे. ओम अज्ञान तिम्रांधस्य ज्ञानंजनम श्लाघया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यः च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. हरे कृष्णा. बोलो आखाई. आज कथा नो विराम नो घन से आओ सब घड़ी थे वापस नहीं मन से तो आज तो जरा जोर सी प्रेम सी जितनी दफा था इतनी दफा बोली लियो. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. तो युधिष्ठिर महाराज कही से क्या दुनिया नो आखे सी मोटो आश्चर्य शू से. शू कैसे युधिष्ठिर महाराज आ दुनिया नो आखे सी मोटो आश्चर्य शू से. શું સર ખબર છે તમને આ દુનિયાનો આખાયથી મોટો આશ્ચર્ય એ છે કે અમે આપણી મોતને ભૂલી ગયા છે. આ દુનિયાનો આખાયથી મોટો આશ્ચર્ય છે અમને બધાયને મરવું છે પણ અમે એ ભૂલી ગયા છે. જે સમયે અમે આપણી મૃત્યુને યાદ રાખશી તો આપણા જીવનમાં કદી બી પાપ નહીં કરશી. યુધિષ્ઠિર મહારાજ શું કહે છે આ દુનિયાનો આખાયથી મોટો જે આશ્ચર્ય છે ભજન કરે હમણાં કોણ ભગવાન નું નામ લઈ જી કરે દેખું જાય જય મરશી તય દેખશી આપણે એમ કહીશી. પણ શાસ્ત્રોમાં બતાવે છે કે મરવું જીવાસી બી જાસ્તી દુર્લભ છે. ખબર છે મરવા ટાણે જે શરીર સી આત્મા નીકળે છે તો 10,000 બિચ્છુ એક હારે ડંક મારે 10,000 બિચ્છુ એક હારે ડંક મારે એટલી મોટી વેદના થાય છે. તમે દેખી લ્યો કોઈ આદમી મરે છે પ્રાણ છોડે છે તો કદી કદી એનું પિશાબ નીકળી જાય છે એનું બાથરૂમ બી નીકળી જાય છે કારણ કે મોત એટલી ભયાનક છે. તો એનો મતલબ એ નથી કે જે ભક્ત છે એ મરતા નથી. ભક્ત ભી મરે છે ઓર જી આમ વ્યક્તિ છે એ ભી મરે છે. પણ ભાગવત માં શું બતાવ્યું છે કે ભક્ત જી છે એ ખાલી આ જગા સી આ ધરા ધામ સી જઈને બીજા જગત માં જાય છે. જેમ એક મીંદડી બચ્ચું દઈ છે એક બહુ અચ્છી મિસાલ દીધી છે. મીંદડું બચ્ચું દઈ છે તો એ મીંદડી બચ્ચા ને શું કરે છે આપણા મોઢે સી ઉપાડે છે ઓર બીજા ઘર માં લઈ જાય છે એને સુરક્ષિત રાખી દઈ છે. પણ એ જ મીંદડીના મોઢામાં અગર ઉંદેડો આવી જાય તો એને ચીડી ફાડી નાખશે. એમાં જ જે ભક્ત લોક છે એ મૃત્યુને જે પ્રાપ્ત કરે છે તો મુંદડીના મોઢા અંદર જેમ એનું બચ્ચું હોય છે આ સંસારથી લઈને ભગવાનના ધામમાં એને લઈ જાય છે. ઓર જે આ ભક્ત મરે છે જેમ મુંદડીના મોઢામાં ઉંદેડો આવી જાય એને બહુ વેદના થાય છે બહુ તકલીફ થાય છે. આપણે આપણી મૃત્યુને જ્યાં સુધી યાદ નહીં રાખશી ત્યાં સુધી આપણે આપણા જીવનમાં છે ને શાંતિ પ્રાપ્ત નહીં કરી શકશી. કારણ કે મૃત્યુ જ્યાં સુધી યાદ રહે ત્યાં સુધી આપણે ભગવાનનું ભજન કરી શકશી કારણ કે આપણને ડર રહે.
જેમ ભાગવત માં મહારાજ મેં બતાવ્યું ભાગવત ના મહાત્મા માં કે પરીક્ષક મહારાજ શ્રાપ મળ્યો કે સાત જન્મ એની મૃત્યુ થાય. પરીક્ષક મહારાજ ને ખબર હતું કે એને સાત જન્મમાં મરવું છે. આપણા પાસે બી સાત જ જન્મ છે, સન્ડે મંડે ટ્યુઝડે વેનસડે થર્સડે ફ્રાઈડે ઓર સેટરડે. આ સાત જન્મ આપણા પાસે બી છે ઓર સાત જન્મ પરીક્ષક મહારાજ પાસે બી હતા. પણ પરીક્ષક મહારાજ ને ખબર હતી કે એને ઈ સાત જન્મમાં મરવું છે, પણ આપણાને એ ખબર નથી કે આપણે ક્યાં સાત જન્મમાં મરશી. તો પરીક્ષક મહારાજ ને ખબર હતી, એ તો એનું જીવનનું કલ્યાણ કરી લીધું, પણ આપણાને ખબર નથી. એ વાસ્તે આપણાને રોજ ભાગવત વાંચવી જોઈએ. પેલો શ્લોક વાંચ્યો તો નો લગન મહારાજ ને, નષ્ટપરાય સુભદ્રેશુ નિત્યમ ભાગવત સેવયા ભાગવતી ઉત્તમ શ્લોકે ભક્તિ ભવતી નષ્ટતિ. નષ્ટપરાય સુભદ્રેશુ યાની કે અમારા જીવનના જેટલા બી પાપ છે એ નીકળી જાય. કેમ? રોજ નિત્યમ કીધું, નિત્યમ ભાગવત સેવયા, રોજ ભાગવતની સેવા કરવાથી અમારા જીવનના અંદર જી મન છે, ક્લેશ છે, જીવી છે એ આખું નીકળી જાય ઓર ભગવાનની પ્રેમમય ભક્તિ અમારા હૃદયમાં બરાજમાન થઈ જાય. એ વાસ્તે શાસ્ત્રમાં કહી છે કે આપણું જે મન છે ને, મન કારણ કે આજ વેરી કથા સમાપ્ત, મહારાજે બી જવું છે, કથાને વિરામ બી દેવું છે, તો બસ બે મિનિટ સિર્ફ. આપણું જે મન છે ને એ આપણા આખાથી મોટો આપણો દુશ્મન છે, ઓર મન જ આપણો આખાથી મોટો મિત્ર છે. મન અગર ભગવાનના ચરણોમાં લાગી ગયો તો એ આપણો આખાથી મોટો મિત્ર છે, ઓર અગર એ જ મન આપણાને ભગવાન થી દૂર લઈ જાય છે તો એ આપણા આખાથી મોટો શત્રુ છે. એ જ વાસ્તે મન ને જે છે ને આપણાને ભગવાનની સેવામાં લાવવું છે. સંત કબીર શું કહે છે, મન ગયા તો ભલે ગયા, મત જાને દે શરીર આશા ત્રોષા ના મરે કે ગયા દાસ કબીર. મન જે છે ને, મન આપણાને બહુ બેકાવે છે. આપણે ભગવાનની સેવામાં આયા જેવો કથામાં બેઠા છે, પણ આપણું મન આપણાને, મહારાજ વલ્લભદાસજીએ કીધું કે મનને પાસપોર્ટની જરૂરત નથી પડતી, હમણાં આખું બંધ કરશે અમેરિકા વયો જાય એક સેકન્ડમાં. મન એટલું એટલું સ્પીડ છે, મનની ગતિ એટલી ફાસ્ટ છે. તો મનને સ્થિર કરવું છે, મનને ભગવાનની સેવામાં લાગવું છે. જ્યાં સુધી અમારું મન ભગવાનની સેવામાં નહીં લાગશે ત્યાં સુધી અમે ભગવાનની પ્રાપ્તિ નથી કરી શકતા, ઓર અમારી મૃત્યુને અમે સહી તરીકેથી નથી, એકદમ જે અચ્છી મૃત્યુ જેને મળે એવી મૃત્યુ અમે પ્રાપ્ત નથી કરી શકતા. મરવાના કારણ હર કોઈ પાસે છે, પણ કેમ મરવું છે એ આપણને ખબર નથી. આપણે જે લોકમાં બેઠા છીએ મૃત્યુ લોક છે, અહીં આખા એને મરવું છે. જે કોઈ આદમી મરી જાય છે તો આમ આપણે ઉપાણીશ્વર શું કહી છે, રામ નામ બોલો, શું કહી છે, રામ નામ સત્ય યા રામ નામ સંઘ કહી છે. પણ કોણ નથી કહેતું, કોણ નથી કહેતું એ ટાણે, જે મૂળતો હોય છે એ નથી કહેતો, બાકી તો આખા કહી છે. હવે રામ નામ સત્ય ને રામ નામ સંઘ કહે કહી છે, જે મરી જાય છે, જે મરી જાય છે તો એને કહી છે રામ નામ સંઘ રામ નામ સત્ય. એટલે ભાઈ તો મરી ગયો છે, હવે એને કહેવાનો શું ફાયદો છે. આપણાને હમણાં થી કેવું છે રામ નામ સંઘ રામ નામ સત્ય, જે હમણાં થી કેવું તો આપણને એ ટાણે કહેવાની જરૂરત નહીં પડશે. પછી અમારા જેવા ભક્ત આવશે કીર્તન કરશે, હરે કૃષ્ણ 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 હરે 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 રામ હરે રામ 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 હરે હરે. કારણ કે એ ભક્ત એ સમય ભગવાન થી મળવા જાય છે, એ ટાણે કોઈ રોતું નથી. ભક્તિ વિનોદ ઠાકુર કહે છે કે ભક્ત મરે છે જીવા વાસ્તે. આજે તો અમારી જેટલી બી ગુરુ પરંપરા છે એના શરીર હમણાં આ સમય નથી, પણ એ આજ બી જીવી ગયા છે, અમે આજ બી એની જેવું બોલાવી છે. કા ભક્તિ વિનોદ ઠાકુર કહે છે ભક્ત મરવા વાસ્તે જીવતો નથી, મરવા વાસ્તે મરતો નથી, ભક્ત જીવા વાસ્તે મરે છે. આ જે કોઈ અમારી જેટલી બી ગુરુ પરંપરામાં જેટલા બી અમારા ગુરુ આચાર્ય છે, આચાર્ય વર્ગ લોક છે, અમે આરતી સમાપ્ત કરી છે એની જે બોલાવી છે. કારણ કે એ મહિલા નથી, એ જીવતા છે, આજ બી અમારા સાથે છે. એનો પાવર, એની શક્તિ, એની ભક્તિ, આજ જે અમે ભગવાનનું ભજન કરી રહ્યા છીએ આખી એ લોકની કૃપા છે. તો એ વાસ્તે જ્યારે અમે ભગત બની જાઉં તો અમને મરવાના બાદ બી મોત નથી, અમે મરવાના બાદ બી જીવું. તો એ વાસ્તે તમે બધા આયા બહુ અચ્છી સરસ સરસ મહારાજીના મુખારવિંદથી સાત દંત તમે ભાગવત સપ્તાહનો શ્રવણ કર્યું. મારી ઈચ્છ ભગવાનશ્રી ઓર મહારાજજીશ્રી ચરણોમાં એ જ વિનંતી છે ઓર એ જ પ્રાર્થના છે કે મહારાજજી તમને બધાને એવો આશીર્વાદ દઈ કે તમારા જીવનમાં હંમેશા કૃષ્ણ પ્રેમ, કૃષ્ણ ભક્તિ ઓર કૃષ્ણ સેવા પ્રાપ્ત થાય, ઓર તમારું જીવન જી છે અંતમાં ભગવાનના ધામમાં વાપસ જાય. હરે કૃષ્ણ.
थोड़ा रकम दिखा दे सबसे नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठ भूतो श्रीमती भक्ति वेदांत स्वामी इति नमो मारा धन्यवाद कोटि कोटि धन्यवाद प्रणाम करू छु મારી ગુરુદેવ અને સબકો ભાઈઓ બહેનો અને વૈષ્ણવ વૈષ્ણવ આપણે અહીંયા 7 દિવસ થયા. આ 7મો છેલ્લો દિવસ છે. 7 દિવસમાં આપણે સાધુ સંઘ ભાઈઓ છે, હરિકથા સાંભળી છે, કીર્તન સાંભળ્યા છે, પ્રસાદમ લીધો છે. હે તો આપણે 7 દિવસ કેટલા રિયલી વૃંદાવનમાં જ હતા 7 દિવસ. તો હવે આપણે કરવાનું છે, હવે 7 દિવસ આ છેલ્લો દિવસ ગુરુદેવ જશે, બધા ભક્તો બી જશે, તો હવે આપણે શું કરવાનું છે? આપણે જે સાંભળ્યું છે એ બી સ્મરણ કરવાનું છે, હરિનામ કરવાનું છે. હે આપણું ઘર, લાઈક મહારાજજી ગુરુદેવ બોલ્યા હતા કે આપણું ઘર શું બનાવવાનું છે? ગોલોક વૃંદાવન. હે અધરવાઇઝ તો સંસાર છે. તો આપણે ઘરે જે સાંભળ્યું છે અહીંયા એ બી આપણે આપણા ફેમિલી છે, બાળકો છે, એને બી સમજાવવાનું છે. તો આ બધું જે સાંભળ્યું 7 દિવસ એ આપણા હૃદયમાંથી અને સ્મરણ કરવાનું છે કે આપણે એવી જે સાંભળ્યું એ કેવી રીતના ડેઈલી પ્રેક્ટિસ કરશું આપણે. હે પેલું તો હરિનામ છે, એ તો સહેલું છે, બધાય કરી શકશે. અહીંયા પાછળ ટેબલ ઉપર હરિનામ હરે કૃષ્ણ મહામંત્ર ગુજરાતીમાં પ્રિન્ટેડ કર્યો છે, તો બધાય પ્લીઝ લઈ જજો, એટલે ભૂલી ના જાઓ કે મહામંત્ર શું છે. અને ઘરે રોજ એક માળા સવારના એક માળા સાંજના કરવાની છે, રાઈટ. અને ઘરે બધાના ઘરે તુલસી બી છે. હે તુલસી તો છે જ ને બધા, તો તમે સવારના ટાઈમ મળે તો સવારના તુલસી પરિક્રમા કરો દરરોજના. તો આપણે આટલું બધું સાંભળ્યું સાધુ સંઘ. આપણે જે કહીએ છીએ ભક્તિ, કે ભક્તિ શું છે? ભક્તિ છે એટલે સેવા, એ સેવા વૃત્તિ છે. સેવા કેવી રીતના આપણે મળશે? પેલું તો આપણે સાધુ સંઘ જોશે. હે આપણે બેસીને ઘરે અહીંયા બધા ભગવાનને ભજતું, ભલે 24 કલાક ભજતું તો બી આપણે ભગવાન નહીં મળે. બિકોઝ શા માટે? બિકોઝ ગુરુ વિના નહીં મળે. પહેલાં તો આપણે સદગુરુનું શેલ્ટર લેવું પડશે, એનું શરણ લેવું પડશે. હે તો હમણાં 7 દિવસ આપણે સાધુ સંઘ મળ્યા છે તો એનો લાભ મળ્યો. હે અને એ બી બહુ બધાને મળે એવું નથી, બહુ રેર છે, બહુ રેર કે આપણે આજે મનુષ્યનું જીવન શરીર મળ્યું છે. એ બી આપણે કેટલા જીવ જન્મો ને જન્મોથી ફરીએ છીએ આ ચક્કરમાં, જન્મો ને મૃત્યુની લાઈફ એન્ડ ડેથમાં એ ફરીએ છીએ આપણે. હે તો આજે આપણે એ શરીર મળ્યું છે. બીજું આપણે શું મળ્યું છે કે આટલા બધા દુનિયામાં માણસો રહે છે, કેટલા બિલિયન્સ એન્ડ મિલિયન્સ. હે ઇવન ભુજમાં જ આપણે જોઈએ તો બધાને આ બધા અહીંયા છે નથી ને, તો એ બી આપણી સુકૃતિ હશે. ક્યાંય ક્યાંય સુકૃતિના લીધે આપણે અહીંયા આવ્યા છીએ. એવું નહીં કે પાસ મને આવું તો એટલે આવી ના, આ ઠાકોરજીના લીધે, આપણા ગુરુની આ વૈષ્ણવ આપણા ગુરુ પરંપરાની કૃપાના લીધે આપણે અહીંયા બધા આવ્યા છીએ, એવું જ નથી. હે તો એ તો એટલી કૃપા મળી એટલે આપણે એટલા સ્ટેપ તો ઉપર પહોંચ્યા છીએ. હે તો હવે તો આપણે શું કરવાનું? સાધુ તો મળી ગયા. હે સાધુનો સંઘ મળ્યો, 7 દિવસની આપણે કથા મળી. હે અને બીજો આ કથા છે એ ટીવી ઉપર ચંચલ ટીવી ઉપર સવારના લાઈવ આવે છે, લાઈવ નહીં એટલે રેકોર્ડ કરે છે, પછી સવારના આવે છે. અને આ પછી યોગો યુટ્યુબર ઉપર થશે, એટલે એટલે આ સાંભળવાની તમે. એવું જ નહીં કે ચાલો આ 7 દિવસ સાંભળીને ભૂલી ગયા, પણ ઘરે જઈને તમે યુટ્યુબ ઉપર, બધા પાસે મોબાઈલ ફોન છે તો એમાં આપણે સાંભળશું, રિપીટેશન કરશું, ફરી ફરી સાંભળશું તો આપણે જ્ઞાન આવશે અને આપણા હૃદયમાં જશે.
હે તો એ બી ભૂલતા નહીં. તો હવે આ સાત દિવસ અમને આટલું બધું ભણ્યું છે, તો આ બી કૃપા છે, ઠાકોરજીની કૃપા છે, કૃષ્ણની કૃપાના વિને કુછ ના મળે. લાઈક મહારાજજી કહે છે કે પત્તું બી હલે નહીં, રાઈટ? કૃષ્ણની કૃપાથી કશું ન થતું. તો આપણે આ લાભ, આટલો બધો લાભ મળ્યો છે, તો એ બી આપણા હૃદયમાં રાખીએ. અને હવે પાછું બાણાજી બોલ્યા છે કે નેક્સ્ટ યર આપણે હરિકથા ભાગવતમ કરવાની છે, હે? તો બધાય તમે બધાય મને મદદ કરજો કે આપણે નેક્સ્ટ યર આનાથી વધારે મોટી ભાગવતમ કરીએ, કે બધાને જણાવજો તમારી સોસાયટીમાં, તમારા સગાઓને, હે, ફ્રેન્ડ્સને, કે નેક્સ્ટ યર બી અમે ભાગવત કથા કરશું. તો તમે બધાય, આપણે બધાય સાથે કરીને કરશું, બહુ મોટી મોટી કરશું, હે? અને નેક્સ્ટ યર બી આપણે લાઈવ કરશું ટીવી ઉપર, એટલે બધાય જોઈ શકે. આખું કચ્છ જે દૂરથી માંડવી ને બધું ગામ છે, તો એથી બધા એ ટીવી ઉપર જોઈ શકે, હે? તો આ બધું આપણે આટલો બધો લાભ મળ્યો છે, એ બધી કૃષ્ણની કૃપા છે, ગુરુદેવની કૃપા છે. સાધુ સંઘ તો આપણે મળ્યો, સાધુ સંઘ તો બહુ રેર છે, બધાય નથી. આખી દુનિયામાં તો બિલિયન્સ એન્ડ બિલિયન્સ ઓફ માણસો છે, કેટલા જણાને મળે છે? 1% બી નથી મળતો. તો આપણે એટલા કૃપાળી, આપણે એટલા ફોર્ચ્યુનેટ છે કલિયુગ આવ્યું છે, તો આપણે બસ હરિનામ, હરે કૃષ્ણ હરે કૃષ્ણ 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 હરે હરે, હરે રામ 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 હરે હરે, બસ એટલું કરવાનું છે, હે ને? સાવ સહેલું છે, એના નિયમ નથી. કે આપણે સવારમાં ઉઠીને એવું નહીં કે ચાલો સવારના 4 વાગે ઉઠી બધા વિનો શાંતિ હોય ત્યાંના મહામંત્ર કરવાના. બધા પાસે માલા, કોઈ પાસે માલા ના હોય તો પ્લીઝ આપણા ગુરુદેવ અહીંયા છે, આજે છેલ્લો દિવસ છે, તો હજુ બી તમને ટાઈમ છે કે આવીને પ્લીઝ માલા લઈ લો, હે? પછી તો પાછા નેક્સ્ટ યર આવશે, એટલે આખું વર્ષ જશે. અને હમણાંથી તમે માલા સ્ટાર્ટ કરી દો તો આખા વર્ષમાં તમારો એટલો ફરક પડી જશે કે ભક્તિ કરવા સ્ટાર્ટ ચાલુ તો કરી આપે, હે? ભક્તિનું ચાલુ કરશી તો જ આગળ વધું. તો પેલા આપણે સ્કૂલે જતા હોય તો એડમિશન તો જોઈએ ને, સ્કૂલમાં જવું હોય તો આપણે એડમિશન તો મળી ગયું છે, સચ ને? તો સ્ટાન્ડર્ડ 1 માં આપણે આવ્યા છીએ, તો હવે પ્રોગ્રેસ કરવાનું છે. સ્ટાન્ડર્ડ 1, સ્ટાન્ડર્ડ 2, સ્ટાન્ડર્ડ 3, પછી હાઈસ્કૂલ, હે? તો એટલે આજે છેલ્લો દિવસ છે, હજી હું કહું છું, પ્રભુજી બી કહે છે, ગુરુદેવ બી કહે છે, બધા કહે છે કે હજુ બી કોઈને હરિનામની મંત્ર લેવો હોય તો પ્લીઝ કથા પછી આવી જાઓ, માય સાથે વાત કરો, પ્રભુજી સાથે વાત કરો, કોઈ બી સાથે, મારા ભક્તો ગણાય છે અહીંયા, અને આવીને તમે માલા લઈ લો, એટલે તમારું સ્ટાર્ટ થઈ ગયું, તમારું એડમિશન સ્ટાર્ટ થઈ ગયું. અને તમે નહીં ચાલુ કરો તો પછી એડમિશન નહીં મળે સ્કૂલમાં, હે? સાચી વાત છે ને? એડમિશન તો પહેલા જોઈએ ને આપણે, એડમિશન તો જ સ્કૂલમાં આગળ વધશું. તો આ એવું છે, એડમિશન જેવું છે. તો આપણે એડમિશન તો બાજુમાં છે, લાઈક આપણે બધું મળી ગયું છે, વિઝા બી મળી ગયા છે, પાસપોર્ટ તો છે આપણી પાસે, હે? સાધુ સંઘ એટલે પાસપોર્ટ, વિઝા એટલે હરિકથા અને હરિનામ કીર્તન. લાઈક કૃષ્ણદાસ પ્રભુજી કેટલું ફાઇન કીર્તન સાંભળ્યું છે, 7 દિવસ આપણે પ્રસાદ મળ્યો છે, આવું કેટલી બધી સેવા કરે છે કિચનમાં, કે આપણે ફૂલ પ્રસાદ મળે છે 7 દિવસનો, એટલે બધું મળ્યું છે અહીંયા. આ વૃંદાવન, ગોલોક વૃંદાવન જ છે, હે? તો આપણે ભૂલી ના જાય. અને નેક્સ્ટ ટાઈમ બધાને પ્રાર્થના કરું છું કે આપણે બધા સાથે ભેગા થઈને નેક્સ્ટ યર એટલી મોટી હરિકથા કરશું ભાગવતમ. બધાને હું કહું છું કે બધા સારું આજે આવ્યા છો, હમણાં તો આજે ઓછા માણસો દેખાય છે, ખબર નહીં કેમ. આપણે તો ફૂલ હાઉસ જોઈએ, લાઈક જન્માષ્ટમીમાં તો આખું ફૂલ હાઉસ હતું. આપણે એવું જોઈએ છે એવરી ડે, નેક્સ્ટ યર દરરોજના એવું જોઈએ છે આપણે. તો બધાએ તમે આઈનો બધા બીજી સોસાયટીમાંથી આવ્યા છે, મોસ્ટલી તો અહીંયા આરટીયુની સોસાયટીમાં છે, અને ઘણાય મને બહુ હેલ્પ કરે છે, મોસ્ટલી આ પ્રસાદ સર્વ કરે છે, એ બી આપણા લોકલ આપણે જ છે, રાઈટ? તો થેન્ક યુ બહુ, થેન્ક યુ વેરી મચ બધાએ જે હેલ્પ કરી છે પ્રભુજીએ. માધવી દીદીએ પણ, અમે તો પહેલાં આવ્યા હતા 2-3 જ્યારે કથાથી, એના પહેલાં 4-5 દિવસ એના પહેલાં આવ્યા છે, ત્યાંથી અમે કેટલું બધું સ્ટાર્ટ કર્યું છે, પબ્લિસિટી કર્યું, પછી ટીવીની ઇન્ટરવ્યૂ આપી, બધા આરટીયુમાં તમે જોયા હશો તો અમે બધા ફ્લાયર્સ આપતા હતા, હે? તો એમને બી હું માધવી દીદીને બી બહુ બહુ મને બહુ જ મદદ કરી છે, એમને હું થઈ શકું. પછી રઘુનાથ પ્રભુજીને એમને પગમાં બી બહુ ઇન્જરી થઈ છે, તો બી એને એટલી બધી હેલ્પ કરી, અમે બહુ જ હેલ્પ કરી છે બધાએ, તો એ બી હું આભાર માંગુ છું. થેન્ક યુ વેરી મચ. અને
ઓલા અમૃતાનંદ પ્રભુજી અને સંતોષ પ્રભુજી કિચનમાં બહુ સેવા કરી છે. પછી કીર્તન યા કૃષ્ણદાસ પ્રભુજી અને કૃષ્ણ કૃપા પ્રભુજી બહુ જ સારું કીર્તન આપણે પાસે એમને બી થેન્ક યુ અને મોસ્ટલી બધાય થી સાધુ આપણા ગુરુદેવ ગુરુદેવ ના હાથ એમ કહે છે ને કચ્છ ના જોયું તો આપણે જરૂર નેક્સ્ટ યર આનાથી મોટું કરશું. બહુ બહુ ધન્યવાદ. એટલો આનંદ આવ્યો છે સાત દિવસની અંદર હરિકથા સાંભળીને મહારાજની. તમારા બધા સત્સંગના જેમ અમે કુટુંબના હોય એ રીતના તમને અમે રાખ્યા છે ને જરૂર અમને પાછા બોલાવજો ને તમારો પ્રેમ પ્રતિ રાખજો અમારા ઉપર. ને રાધાકાંતિનો બર્થડે છે આજે તો એનો જન્મદિવસ એટલું જ કહેવું. હું એ વાત જોઉં છું કે ધુંધુકારીની જેમ ભગવાને વિમાન મોકલ્યું છું સાતમે દિવસ, તો મારી માટે નહીં તો મહારાજ માટે. મહારાજ તો છે જ જ્યાં પહોંચી ગયા, પણ આપણા માટે પાછી ભાગવત સત્તા કરે મહારાજ તો આપણા માટે બધા માટે વૈકુંઠથી એક રથ લઈ આવીને પછી બધા ત્યાં મોકલી દઈએ આપણે. તો આપણો વૈકુંઠથી ઉપર ગોલોક ગોલોક વૃંદાવન આપણે પ્રાર્થના કરીએ મહારાજના ચરણ કમળમાં. બધા ગોપીઓના બધા ગોપના ધન્યવાદ બધા જે કંઈ મદદ કરી ને ભગવાન ચરણમાં ગુરુદેવના ચરણમાં પંચકલ્પ દ્રવ્યો છે પ્રકાશ દ્રવ્યો છે. Yeah.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.
Krishna Chaitanya
નામ ને ગૌરાતિસી નમઃ હે કૃષ્ણ કરુણા સિંધો દીન બંધો જગતપતે ગોપીસ ગોપિકા કંત રાધા કંત નમસ્તુતે તપ્ત કાંચન ગૌરાંગી રાધે વૃંદાવનેશ્વરી વૃષભાનુસુતે દેવી પ્રણમામિ હરિભ્યે ઓમ વૃંદાવૈ તુલસીદેવૈ પ્રિયાવૈ કેશવસ્ ચ કૃષ્ણ ભક્તિ પ્રદે દેવી સત્વત્વે નમઃ ભક્તાભિના અપરાધ લક્ષ્યૈ ક્ષિપ્તાશ્ચ કામાદિતરંગમાદ્યૈ કૃપામયિ ત્વાં શરણાં પ્રપન્ના વૃંદે ચરણારવિંદમ વૃંદે નમસ્તે ચરણારવિંદમ ભજામિ રાધાં અરવિંદનેત્રં સ્મરામિ રાધાં મધુરસ્મિતાસ્યં વદામિ રાધાં કરુણાવરાદ્રં તતો મમાનસ્તે ગતિર્નગાભિ શ્રીકૃષ્ણ ચૈતન્ય પ્રભો નિત્યાનંદ શ્રી અદ્વૈત ગદાધર શિવાસાદિ શ્રી ગૌરભક્તવૃંદ હરે કૃષ્ણ કૃષ્ણ હરે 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 રામ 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 હરે સબસે પહેલે મેરે ગુરુપાદ પર હું નિત્ય લીલા પ્રવિષ્ટમ વિષ્ણુપાદ અષ્ટોત્તર સતસ્ય શ્રીમદ ભક્તિ વેદાંત શ્રી રામાનુ ગોશ્રી મહારાજ એવં નિત્યલીલા પ્રવિષ્ટ વિષ્ણુપાદ અષ્ટોત્તર સદ્ગમદ ભક્તિ વેદાંત શ્રી રામાનુ ગોશ્રી મહારાજ કે અભય ચરણ કમલમે અનંત કોટિ સાષ્ટાંગ દંડવત જ્ઞાપન કરતા તત્પશ્ચાત નિત્યલીલા પ્રવિષ્ટ વિષ્ણુપાદ અષ્ટોત્તર સતસ્વી શ્રીમદ ભક્તિ વેદાંત સ્વામી મહારાજ એવં ઉપસ્થિત સમસ્ત વૈષ્ણવ વૈષ્ણવવૃંદ માતૃવૃંદ ગૌરગત સજ્જનવૃંદ હરિકથા પિપાસુ શત્રુવૃંદ સભ્યો કે ચરણ કમળો મે મેરા યથાયથ ધન્યવાદ પ્રણામ સ્વીકાર હો આજ ભાગવત કથા કી સપ્તમ દિવસ હૈ આજ હમ લોગ કથા કો વિરામ દેને કે લિયે જા રહે હૈ હરિ અનંત કથા ભી અનંત કહાં સમાપ્ત કર પાયેંગે બ્રહ્મા આદિ બડે બડે દેવતા લોગ જિનકી કથા કીર્તન કરતે રહે સ્વયં અનંતદેવ ભગવાન ભી ભગવાન કે અંત ભી પ્રાપ્ત નહીં કર સકતે હમ લોગ કહાં ભી સમાપ્ત કર પાયેંગે તથાપિ અનુસંહિતા કે અનુસાર નિયમ કે અનુસાર હમ આજ કથા કો યહાં પર વિરામ દેતે જા રહે હૈ કલ હમ લોગ ભગવાન કે સુંદર રાસલીલા કે બારે મે કુછ હમ
श्रवण कर रहे थे। कृष्ण इसी प्रकार ब्रज में सभी भक्तों की आनंद प्रदान किया। विशेष करके दास सख वात्सल्य और मधुर भाव युक्त जो भक्तों के भगवान प्रेम प्रदान किया है और उनके साथ ऐसे मधुर मधुर विवाह दी है। भगवान की लीलाएं तो इतने मधुर है जितनी हम चलते जाए बोलते जाए से समाप्त नहीं होता, आनंद देता है। इत्थं सतां ब्रह्म सुखानुभूतं दस्सं गतानां परदैव तेनो माया श्रितानां नरदारुकेनो सार्थं विजरुः कृतपुण्य पुञ्जा। सुखदेव गोस्वामी पाद कहते महाराज देखो वृंदावन में सुवर्ण सुदाम आदि किस प्रकार कृष्ण के साथ खेलकूद आदि करते हैं, कैसे रस सबका रस कैसे आस्वादन करते रहते हैं, कभी कृष्ण खेल में हर जाते हैं और हर जने पर सुखाओ कहते हैं तुम हम लोगों की कांध में लेकर के चलो, कृष्ण भग जाते हैं और सखा लोग उनके पीछे पीछे दौड़ते रहते हैं। कृष्ण जब पेड़ के पीछे बाद झाड़ियों में जब छुप जाते हैं सखाओं भी गाली भी देते हैं, सारे आज से तुम्हारे साथ हम खेलेंगे नहीं। कृष्ण बाहर आ जाते हैं और आकर के सखाओं को कांध पर लेकर के चलते हैं और फिर कुछ समय कुछ दूर चलने के बाद लुढ़क जाते हैं गिर जाते हैं, ऐसे से लीला भी करते हैं। वात्सल्य भावती मां जसोदा नंद महाराज कृष्ण जी भी कैसे आदेश देते हैं, मेरे पादुका खड़म जो है लेकर के आओ, और बाल गोपाल चुमक चुमक करके चलते चलते नंद महाराज के पादुका जो है खड़म जो है अपने सिर पर लेकर के चलते हैं और फिर कुछ दूर चलने के बाद लुढ़क जाते हैं गिर जाते हैं। ब्रज में चोरी आदि भी करते हैं ब्रजवासी, मां जसोदा के पास शिकायत भी करते रहते हैं। वात्सल्य भाव की तरह मां जसोदा गोपाल के भी बांध देते हैं, इसे दामबंधन लीला कहा गया है। कभी मां जसोदा गोपाल के भी डांटती भी है, तो इसी प्रकार कृष्ण वृंदावन में दास सबको वात्सल्य रस आस्वादन आदि करने लगे और तत्पश्चात कृष्ण मधुर भावती गोपियों के साथ प्रेम विहार आदि करने लगे, लोकवत्तो लीला कैवलम नित्य गीत आदि भी करने लगे, जिसका हम कहा था राशला के प्रसंग श्रवण भी कराया है। कैसे गोपियों के साथ कृष्ण प्रेम विहार आदि करने लगे, लोकवत्तो लीला कैवलम इसी प्रकार वृंदावन में सभी के हृदय में प्रेम संचार आदि करने लगे, पशु पक्षी से लेकर के स्थावर जंगम सभी गोविंद के प्रेम में डूब गए। इस कथा को सुखदेव गोस्वामी पाद बहुत सुंदर रूप में वर्णन किया है। उस राजलीला की कथा थोड़ी सी झांकी आप लोगों ने बताया था पाद कैसे राजलीला आदि करने लगे, रस आस्वादन करने लगे। इसी प्रकार कृष्ण किशोर वयस्क जो है सफल किया, क्योंकि संसार की लीला भी दिखाती है, वायु धर्म मनोधर्म शरीर धर्म के अनुसार युवदीनांग यथाजमी युवा काल आने पर स्वाभाविक रूप में युवक युवती के प्रति आकृष्ट हो जाते हैं। भगवान भी उसी प्रकार
मनुष्य के भांति लीला करते जा रहे हैं। जो आत्मा राम पुरुष, आत्म काम पुरुष है, और वही स्वयं भगवान गोपियों के साथ कैसे प्रेम विहार आदि, इस कथा को आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया। जिस कथा प्रसंग सुनकर के परीक्षित महाराज जी संशय में भी पड़ गया, प्रश्न भी उठा है, ये जदुपति भगवान इस संसार में आते हैं धर्म स्थापन करने के लिए, और उन्होंने इसमें सब व्यतिक्रम क्यों कर रहे हैं? परदारो भी मर्सन अभिप्राय, दूसरे स्त्रियों के साथ, गोपियों के साथ ऐसे प्रेम विहार, आलिंगन चुम्बन आदि, नित्य गीत आदि ऐसे क्यों करते हैं? तो इस संदेह के श्री सुखदेव गोस्वामी पाद बहुत सुंदर रूप में छेदन किया, स्थापित किया। ये कृष्ण स्वयं भगवान रस स्वरूप, रसो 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 वैसे जेवा लब्धा नंदिर भवती, भगवान रस स्वरूप है, आनंद स्वरूप है, और ये गोपियां भी कोई साधारण स्त्री भी नहीं, भगवान की साक्षात राधनी शक्ति की मूर्त प्रकाश कहा गया, भगवान की स्वयं स्वरूप शक्ति की प्रकाश, जिससे कहते हैं कि कोई एक व्यक्ति स्नान के समय एक हाथ के द्वारा दूसरे हाथ पे जिस प्रकार मर्दन आदि करते हैं, स्नान करने के समय तेल लगाते हैं, मर्दन आदि करते हैं, तो उसी प्रकार भगवान अपने अंग के साथ अपने ही विलास आदि कर रहे हैं, क्योंकि वेद वेदांत परिषद में कहते कहते हैं शक्ति शक्तिमान पतोर्दय अभिप, भगवान शक्तिमान है और गोपियां इस शक्ति है, शक्ति शक्तिमान कोई भेद नहीं है, राधा कृष्ण एक ही स्वरूप, लीला रस अस्वदिते धैर्य द्वैर, राधा कृष्ण एक ही स्वरूप है, लीला रस आस्वादन करने के लिए उन्होंने दोनों स्वरूप एक कृष्ण राधा, और राधा भी श्रीमती राधिका कृष्ण के सुख वर्धन करने के लिए, आस्वादन करने के लिए अनेकों गोपियों के रूप में प्रकाशित है, आनंद चिन्मय रस प्रतिभा विस्तार भी जो निज रूप तया कला भी ब्रह्म संहिता में प्रमाण भी दे रहे हैं। श्रीमद भागवत में तो और भी कहते हैं ये कृष्ण जो गोपियों के साथ विहार करें, ये तो साक्षात कृष्ण अपने के साथ अपने विहार कर रहे हैं, जथा और वकम, जिस प्रकार छोटा बालक अपने छाया के साथ खेलते रहते हैं, आनंद करते रहते हैं, ठीक उसी प्रकार गोविंद अपने सब शक्ति के साथ ही विलास आदि कर रहे, आनंद रस आस्वादन कर रहे। इस लीला की एक विशेष वैशिष्ट्य में हमारे आचार्य जो बात कहते हैं, जो लोग असुर भाव व्यक्ति है उन लोग के भगवान क्या करते हैं, वंचित कर देते हैं, और जो भगवान के प्रति श्रद्धा भक्ति आदि रखते हैं इस लीला के द्वारा उनकी आनंद रस प्रदान कराते हैं। इसलिए असुर मोहन लीला कहा जाता है, जो असुर भाव लोग उनके मोहित कर देते हैं, उनके उनसे दूर रख देते हैं। गीता में भगवान भी कहते हैं दो भूत सर्वलोके अस्मिन् दैव आसुरेव च विष्णु भक्त भवेत् दैव आसुरस्त दैवर्ज। इस संसार में कुछ दैव भाव संपन्न होते हैं, सात्विक भाव रखने वाले होते हैं, और कुछ लोग तामसिक राजसिक लोग होते हैं, इसलिए तामसिक राजसिक लोगों के वंचना कर देते हैं ऐसे लीलाओं के द्वारा, और जो सात्विक भाव और भगवान में समर्पित आत्मा होते हैं उनके प्रति अनुग्रह आदि करते हैं। इसलिए भगवान इस संसार में भक्तों के अनुग्रह करते हैं,
कृपा भी करते रहते, साधारण लोग समझ नहीं पाते। इसी प्रकार स्वयं कृष्ण ब्रज में समस्त ब्रजवासियों की आनंद वर्धन किया, प्रेम रस समुद्र में डुबाया, सभी लोग आनंद समुद्र मग्ना, आनंद रूपी समुद्र में निमग्न डूब गए। इसके पश्चात कृष्ण भी अनेकों लीला आदि करने लगे, कंस के द्वारा प्रेरित अरिष्टासुर भी वध किया है। इसके आगे शंख चोर के भी उद्धार किया और फिर अरिष्टासुर वध किया और अंतिम जो था केसी और भूमासुर के विषय भगवान उद्धार किया। इस समस्त लीला दिखाया। इधर नारद जी विचार करने लगे, भगवान इस संसार में प्रकट होते हैं सभीयों के जो है कृपा करने के लिए, केवल ब्रजवासी की कृपा करते जा रहे हैं और मथुरा में रहने वाले भक्तों की तो कृपा नहीं हो रही है। इसलिए नारद ऋषि गर्भ संहिता के अनुसार नारद ऋषि भी आकर के कृष्ण के भी कहने लगे, ये गोविंद अभी संसार में प्रकट हुए सभीयों के प्रदान आनंद प्रदान करने के लिए, एक बार ब्रजवासियों को आप आनंद प्रदान कर रहे हैं, आनंद रस आस्वादन कर रहे हैं, आस्वादन करा रहे हैं। देखो मथुरा में आपकी माता पिता देवकी वसुदेव, आपके परम भक्त ये लोग कितने कष्ट भोग रहे, दुष्ट दुराचारी निर्मम कंस अपने पिता उग्रसेन की भी जेल में डाल और देवकी वसुदेव के नाली ने कितने कष्ट देते जा कष्ट दे रहे, मानो उन लोग की छत्ती के ऊपर सूल भी रख दिया, पत्थर रख दिया। क्या उन लोगों के ऊपर आप कृपा नहीं करोगे? समहं सर्वभूतेषु, आप तो समस्त जीवों के प्रति समान अनुग्रह करते हो, किंतु आप केवल ब्रज में ही आनंद उत्सव मना रहे हो। आपके परम भक्त वो क्रूर भी उधर है, देखो दुष्ट दुराचार कंस सारे मथुरापुर के उजाड़ दिया, भक्त लोग कहां कहां चले गए। क्या आप कंस वध नहीं करोगे? और इसके पश्चात जो है अनेकों असुरों तो कंस के सहायक है, क्या उनके वध नहीं करोगे? जरासंध से लेकर के अनेकों असुर तो है जो कंस के सहायक करते रहते हेल्प करते रहते, क्या वो लीला तुम प्रकट नहीं करोगे? गोविंद कहने लगे, हे नारद ऋषि अति सत्तर, मैं वृंदावन छोड़ करके मथुरा के ओर प्रस्थान करूंगा और वो समस्त लीला भी मैं प्रकट करूंगा। और कंस विनती, नारद ऋषि भी कहने लगे, प्रभु अब जल्दी जल्दी ही मथुरा में पधारिए, मैं देख नहीं पाता हूं देवकी वसुदेव के इतने कठोर यंत्रणा कष्ट, ऐसे निर्मम व्यवहार करते रहते हैं कौन से। आइए प्रभु। इसी प्रकार बार बार नारद ऋषि भगवान की स्तुति आदि करने लगे। और इधर नारद ऋषि मथुरा में भी आ जाते हैं, मथुरा में आकर के कहते कंस देखो अरे तुम कृष्ण के कब वध करोगे? नारद ऋषि दोनों तरफ कहते हैं,
તમારે જે હંતારક કપત કરો એ इधर नाड़ जैसी कम से कम भी प्रोत्साहित करें, उत्साहित करने लगे, कम से कम हाँ गुरुजी, गुरुजी क्या करो, जितने मैं असुर को भेजा आज तक कोई लौट करके नहीं आया, क्या करूं, है कौन और, सभी तो गए है? जो गए गए, आया ही नहीं कोई लौट करके। नारजी कहे नहीं नहीं अभी है, कैसी है, बमासुर है, इन लोगों के भेजी है ना, बोले हाँ। इसी प्रकार कंस कैसी और बमासुर के भी भेजा, कैसी दैत्य के उद्धार की कथा तो हमारे आचार्य जी बहुत सुंदर वर्णन करते हैं, बहुत हस्य रस भी उसमें भी है, आनंद रस जिसमें है। एक दिन जमुना के तट पर कृष्ण सुवर्ण सखा सुवर्ण श्रीराम मधुमंगल के साथ खेलकूद कर रहे थे। इतने समय मधुमंगल कहने लगे, कन्हैया देखो गोपियां तुमको इतने प्यार क्यों करते हैं, क्यों करते हैं, तुम्हारे कोई गुण नहीं है, देखो तुमको इतने लड्डू कचौड़ी आदि खिलाते पिलाते रहे, कारण मैं बताता हूं। कृष्ण बोले ऐसे बताओ क्या बात है, ये देखो तुम्हारी सिर पर वो मयूर पंखा है तुम रखते हो ना, और पीतांबर पहनते हो और बंसी बजाते हो, इसलिए गोपियां तुमको बहुत लड्डू कचौड़ी पकवान आदि अच्छे अच्छे वस्तु खिलाते हैं। मेरे यदि तीन वस्तु हो जाए गोपियां तुमको कुछ देंगे नहीं, मुझे सब खिलाए, लीलाधारी लीला पुरुषोत्तम भगवान भी अच्छे विचार करने लगे, अच्छा करने लगे मधुमंगल एक काम करो, आज तो मेरे पीतांबर बंसी और मोर पंखड़ ले, बोला हाँ हाँ दो। मानो मधुमंगल जबरदस्ती करके कृष्ण के कृष्ण से ये तीनों वस्तु छीन लिया और अच्छी तरह से पहन। देखो थोड़ी बाद में गोपियां आएगी, अच्छी तरह से मुझे कहेंगे, तुमको कुछ नहीं। गोविंद मनमानी चिंता करने लगे मधुमंगल, हाँ लड्डू की श्राद्ध जो है तुम्हें पता चलेगा है? क्या लड्डू की स्वाद है, टेस्ट क्या है तुम्हें पता चलेगा। अच्छा मधुमंगल बहुत सुंदर वेश धारण कर लिया, गोविंद की मयूर पंखा धारण कर लिया है, पीतांबर ले लिया और बंसी ले लिया, और इधर मथुरा में कंस अपने बड़े बड़े मित्रों के साथ विचार करने लगे, ये क्या करें, जिसको भेजा तो आए, इतने समय कैसी दैत्य जो घोड़े के रूप धारण करता था और हीन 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 करते करते कंस के पास आ गए, कहने लगे मित्र क्या बात हुई, इतने चिंता क्यों कर रहे हो, क्या बात हुई बताओ तो। कंस कहने लगे मित्र क्या बताऊं, बोलने की तो है ही नहीं। कंस ऐसे कह करके अपने सिंहासन पर बैठे और हाथ ऐसे सिर पर हाथ रख करके चिंतन कर रहे, कैसी दैत्य कहने लगा रहे मित्र मैं रहते रहते तुम्हारी इतना चिंता क्यों, बताइए तो। कंस कहने लगे देखो वृंदावन में एक छोटा सा बालक है, वो मेरा हंतारक दैववाणी हुई, किंतु आज तक मैं जिनको जिनको भेजा आज तक लौट करके नहीं है, कैसी दैत्य कहने लगे मित्र अरे आज तक मुझे क्यों समाचार क्यों नहीं दिया,
मुझे दीदी बोल देते तो मैं बस छोटा बालों के मारने में कोई समय थोड़ी लगते, ताकत थोड़ी लगती। अच्छा बताओ वो कैसे है, उसके रूप तो तुम वर्णन करो, मैं तो कभी तो वृंदावन गए ही नहीं और कृष्ण को भी देखा ही नहीं, बताओ वो कैसे है, कम से कम ये देखो वृंदावन में जाओ, वो सखाओं के साथ रहता है सुनाने में, जिसके सिर पर मोर पंख लगे हुए, जो पीतांबर धारण करते रहते, पीतांबर धारण और होठों पर वंशी बांसुरी रखते, वही कृष्ण। कैसी दैत्य बोले मित्र चलो मैं ही चली है, बस ऐसे कहा करके कैसी दैत्य हिन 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 करते करते दौड़ते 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 वृंदावन में आ गए। कहां पर आए, जमुना के तट पर है, जहां पर हम लोग कैसी ये कहते, क्या कैसी घाट कहते, सुरम्य प्रदेश था, देखने में बहुत सुंदर, कृष्ण जहां पर गोचारण आदि करते थे, दिन के समय गाय चराते थे और रातों के समय कृष्ण वंशी बादल के द्वारा गोपियों के साथ रास विहार आदि करते थे। कैसी देखेगा वो सुंदर स्थान और जहां पर सखाओं के साथ कृष्ण विराजमान है, कैसी दैत्य देखा जे कंस जैसे जैसे डिस्क्रिप्शन दिया वर्णन किया था उसी प्रकार एक बालक सारा सखाओं के साथ खेल कूद कर रहे, कैसे विचार करने लगे यही कृष्ण है, इसके तो मेरे पीछे के पैर के द्वारा इतने मारूंगा 500 फुट ऊपर उठा दूंगा, जैसे फुटबॉल खेलते हैं ना है? फुटबॉल खेलने के समय क्या करते हैं, मारते ऐसे मारते ऊपर उठ जाता है, नहीं तो पीछे की तरफ चलिए। अच्छा कैसी दैत्य जब इतने जोर तेज गति से आने लगे, बस बोले उनके हवा से मधुबंध तो दो चार बार ऐसे रुड़कते रुड़कते रुड़कते, बस जैसे आप लोग देखे होंगे हवा जब चलती है ना सूखी पत्ता है पेड़ से तो झड़ जाते, और सूखी पत्ता जैसे ऐसे हवा में चलते चलते घूमते रहते, और दो चार बार तो मधुमंगल बस कैसी दैत्य के चलने की जो हवा जो है उसमें दो चार बार ऐसे है, कृष्ण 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 रक्षक है, कैसी दैत्य से सोचने लगे यही तो कृष्ण है, दो चार बार उनके तरफ जाने के बाद मधुमंगल विचार करने लगे कन्हैया कन्हैया रक्षा करो मुझे लड्डू नहीं चाहिए है, और तेरे ये पीतांबर बंसी और मोर पंखा ले, बस मधुमंगल रूल से उड़ते चले। कृष्ण विचार करने लगे आज इस सूत्र तो मारना ही, और ही नहीं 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 करते करते कैसी दैत्य घोड़े की रूप था निकट जब आने लगे, स्वयं भगवान कृष्ण हाथों के द्वारा उसके पीछे के पैर को जो है पकड़ लिए, इतने विशाल शरीर जाइगेंटिक शरीर विशाल शरीर है, किंतु भगवान गोविंद ने किया कि बस उस घोड़े के कैसी दैत्य के पीछे के पैर को हाथ से पकड़ लिए, और पकड़ करके जैसे चोरखी जैसे हम घुमाते हैं ना उसी प्रकार दो चार बार इसे घुमाया, और फिर कैसी दैत्य नाजरी कितने दूर जाकर धड़ाम करके गिरा, और गिर करके फिर कृष्ण के आक्रमण करने लगे, एक बार दो बार तीन बार आक्रमण करने लगे, और उसी प्रकार कृष्ण दो तीन बार कैसी दैत्य के घोड़े के पैर को पकड़ करके बार बार घुमाया और कैसी दैत्य के क्रोध आ गया, उनके आंख मानो लोहे के जलती हुए लोहे के टुकड़े के भांति है, और मुंह फाड़ करके
हाँ हाँ ही नहीं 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 करके गोविंद के पास आने लगे। गोविंद ने क्या की, अपने हाथों के जो भुजाओं की जय उस घोड़े के मुंह पर प्रवेश कराया। बोले गोविंद के हाथ मानो जलती हुई लोहे के भांति इतने लाल लाल हो, और उनके मुंह में घुसे तो बस वो कैसी दैत्य तो, अपने प्राण भाई को छोड़ दिया और वहीं पर टाटी पिशाब करते हुए अंतिम प्राण को छोड़ा। इसी प्रकार से भगवान कृष्ण गोविंद कैसी दैत्य के वहीं पर बात किया। इसके पश्चात से भगवान बमासुर के भी उद्धार किया। कैसी दैत्य तो प्राण वायु तो छोड़ दिया और उनके आत्मा भगवान की नख चंद्रमा में जाकर के प्रवेश किया। जितने भी असुर उतना छोड़ करके जितने भी असुर आगे थे भगवान जिसको मारा सभी को गति क्या हुआ, भगवान सबके जो है साधन जो मुक्ति आ गई। आगे की कथा सुखदेव गोस्वामी पाद कहते हैं, महाराज परीक्षित इधर कंस विचार करने लगे क्या की जाए, सभी तो गए, कैसे भी दैत्य भी चला गया, बमासुर भी निधन हो गया, इसलिए कंस आधी रात में इमरजेंसी जो है मीटिंग बुलाया क्या की जाए, कैसे कृष्ण के हम मरे। तब उस समय उनके मित्र लोग कहने लगे, देखो एक बात मैं बताता हूं, देखो सांप गड्ढा में गत्ते में रहे और ऊपर से जितने भी लट्ठी मारो सांप नहीं मरेगा। सांप यदि गड्ढा में गर्त में घुस जाए ऊपर से लट्ठी मारो क्या सांप निकल कर जाएगा? सांप को गड्ढा से जो है गर्त से आपको बाहर निकालना पड़ेगा। जब सांप गड्ढा से बाहर जब आ जाएगा तब उसे लट्ठी से मारो। तात्पर्य क्या है, कृष्ण बलराम जब तक ये ब्रज में रहेगा तुम इसको मार नहीं सकते, किसी भी प्रकार से कृष्ण बलराम के जो है व्रत से बाहर लेकर जाओ, तब हम लोग सब एक साथ में घेर करके उसको मार डालेंगे। जरासंध आदि कृष्ण ने जित कंस के जितने जितने बड़े बड़े सलाहकार थे एडवाइसर थे कहने लगे यही एकमात्र है, क्योंकि कृष्ण ब्रज में है उसके मरना संभव नहीं। देख लिया तो आपने पुतना से लेकर के सबको ब्रज में भेजा किंतु ब्रज से कोई बाहर ही नहीं है, इसलिए एक काम किया जाए कृष्ण के ब्रज से बाहर जाए मथुरा में हम ले जाए। कम से कहने के लिए हाँ बात तो सही, कैसे लेगा, देखो कृष्ण बलराम ब्रज छोड़ करके ये मथुरा नहीं आएंगे, ये काम की जाए हम लोग यहां पर ये उत्सव मनाएंगे ऊपर से दिखाएंगे धनुष यज्ञ, सिर्फ धनुष यज्ञ हम करेंगे और इस धनुष यज्ञ में भाग लेने के लिए उसको निमंत्रण करेंगे नंद महाराज और सारे ब्रजवास को हम निमंत्रण करेंगे। कृष्ण बलराम सुने जे लोग भी बहुत वीर है, वीर व्यक्ति भी क्या रखते हैं जहां पर ऐसे विरक्त कलाप उस प्रदर्शन करें वहीं पर भाग लेंगे, हम प्रचार करेंगे
जो मथुरा में आप धनुष यज्ञ करेंगे, इसमें बड़े बड़े कलाकार आएंगे, वीर लोग आएंगे, अपने अपने कला, वीर की कला प्रदर्शन करेंगे। किंतु सप्ताह ये देखो, हमारे मथुरा में ये अक्रूर है, किंतु ये अक्रूर ब्रजवासी के प्रति थोड़ा प्रीति रखती है। अक्रूर की बात बोलना नहीं चाहिए। देखो अक्रूर के द्वारा ही कृष्ण बलराम को हम मथुरा में ले आए। जिस प्रकार भाई पैर में कांटा यदि गड़ जाए, लग जाए, तो कांटा कांटे को निकालने के लिए क्या करना चाहिए आप बताओ? है दूसरी एक कांटा उठा और फिर उस कांटे को निकालो और अंत में दोनों कांटा को कांटे को क्या करो? ये अक्रूर रहते थे मथुरा, किंतु ये प्रीति रखता है ब्रजवासी। किंतु देखो ये अक्रूर के द्वारा ही हम कृष्ण बलराम के जो है वृंदावन से मथुरा लेकर आए। किंतु अक्रूर के बिल्कुल बोलना नहीं चाहिए किसी, यदि बोल तो अक्रूर नहीं जाएंगे है? और अक्रूर जाए तो ले भी नहीं आएंगे, हो सकता है अक्रूर जाए वृंदावन वहीं पर रह जाएंगे है? इसलिए अक्रूर के बिल्कुल बोलना नहीं है, एक काम से दूसरे काम कहीं नहीं चले जाए। देखो सारे रात कंस अपने बड़े बड़े असुर मित्रों के साथ ही आलोचना कर रहा है, अक्रूर के भेजा जाए। कंस का निगाह मित्र आपने बहुत सुंदर सलाह दी है, इसलिए शुभ कार्य देर करना नहीं है, स्वस्थ सिख अच्छे काम जो है जल्दी करना चाहिए है? कहीं ये कथा कहीं हवा की भांति कहीं नहीं चली जाए अक्रूर के पास, इसलिए काल प्रातः काल में ही अक्रूर के भेजा जाएगा। कहां? वृंदावन है। और इधर हम लोग धनुष यज्ञ के लिए व्यवस्था भी करेंगे है? देखो कृष्ण बलराम वृंदावन छोड़ करके मथुरा में जब प्रवेश करेंगे है? हम 3-4 गेट बनाएंगे है? द्वार बनाएंगे। देखो कैसे योजना बनाते जा रहे हैं है? ये कुबेला कुबलाई हस्ती जो है उसके पूर्व उसके क्या करेंगे, उसके मदिरा पान करा देंगे, बिल्कुल पगला हो जाएगा। कृष्ण बलराम जब प्रवेश करेंगे वो कुबले हस्ती के द्वारा कृष्ण बलराम के जो है पैर के द्वारा उसको चिपकते हैं। हाथी है ना, पगला हाथी है ना, हाथी को पागल बना देंगे। कैसे? इतने शराब पिलाएंगे, मदिरा पिलाएंगे, हाथी पागल हो जाएगा। और कृष्ण बलराम जब मथुरा में प्रवेश करेंगे पहली द्वार में, बस कृष्ण बलराम को क्या करेंगे, पगला हाथी कुबले हस्ती के द्वारा उसको पैर के द्वारा बस। उससे यदि कोई बाहर आ जाए तो देखो हम आगे क्या करेंगे, दूसरी दरवाजा में क्या करेंगे, चानूर मुस्टिक तो आदि और भी जो जितने भी बड़े बड़े पलवान जो है उनके साथ हम कसरत करेंगे। कसरत तो नहीं होगा, जो किसी प्रकार से उसको मरना है बस है? इससे भी यदि वो है? बाहर आ जाए है? चानूर मुस्टिक आदि ऐसे बड़े बड़े कसरत करने वाले, उससे यदि चंगुल से बाहर आ जाए, हम लोग सब बड़े बड़े सेना को जो है घेर करके रखेंगे है? और एक ही साथ में हम सब बड़े बड़े सेना क्या करेंगे, कृष्ण बलराम के ऊपर चढ़ाई कर देंगे है? कृष्ण बलराम देखो ब्रजवासी है, इनके हाथ में तो कोई वस्त्र शस्त्र नहीं रहता है, ब्रजवासी के अस्त्र क्या है, एक बार लाठी लट्ठी है ना, गोचारण करते हैं, लंबी लंबी लट्ठी लेकर के चलते रहते। किंतु कृष्ण बलराम जब
वृंदावन से मथुरा आएंगे वो तो निरस्त होकर के हाथ में कोई लट्टी फट्टी भी नहीं रहेगा। इसलिए चानुर्मुष्टि के चंगुल से यदि बाहर आ जाए, यदि चानुर्मुष्टि उनको यदि मार नहीं सके तो हम लोग सब बड़े बड़े सेना तैयार रखेंगे, बिल्कुल कंस के चरित्र हम घेर करके रखेंगे और उससे बढ़कर हम सब एक ही साथ में क्या करेंगे, आक्रमण करें, चढ़ाई कर देंगे। बस ना रहे बांस और ना बजे बांस। कंस कहने लगे, मित्रों बहुत सुंदर विचार, तो बहुत सुंदर है, सुभाष शीघ्र है, सूर्य उदय होने के पहले ही ब्रह्म मुहूर्त में अक्रूर के भेजा जाए, उसी रात में उसी क्षण में अक्रूर के बुलाया गया। मैं देखो राजनीति में चार वस्तु होता है, क्या क्या होता है, क्या कहते हैं, साम दाम दंड भेद आता ना राजनीति इसी प्रकार की होती, पॉलिटिक्स का जो ना साम बोलो मधुर वचन की तरह बोलो, दाम उससे जितनी नहीं हो रहे उसके पैसा दो, धन संपत्ति दे दो, उससे भी आपके पास नहीं आ रहे हैं दंड दो उसको, डराओ दंडो, डराना पड़ेगा, साम दाम दंड, उससे भी जितनी वो नहीं हो रहे हैं, वो जिसके साथ मित्रता रखते हैं ना उससे क्या करो, सुई के भांति घुसो और उसमें भेद करो। इसलिए कहते हैं राजनीति में चार वस्तु होता है, साम दाम दंड भेद। देखो अक्रूर के मधुर वचनों के द्वारा बोलो, ये अक्रूर देखो बहुत दिन हो गया हम लोग ये पर शिव जी के पूजा करते हैं, रंगेश्वर है ना महादेव, हम लोग बहुत दिन हो गया और ये पर धनुष यज्ञ भी नहीं किया है? इस धनुष यज्ञ में सभियों के भाग उत्सव में भाग लेना चाहिए, जाओ वृंदावन जाओ, नंद महाराज और उनके सारे ब्रजवासी विशेष करके कृष्ण बलराम के जो है यहां लेकर जाओ, एक उत्सव हो रहे है? सुना है नंद महाराज भी हमारे तो मित्र है, मित्र मित्र किसको कहा जाता है, उस समय वसने जो राजे सुसाने जो जातिष्ठते संबंधवा, मित्र तो उसी के कहा जाता है, निमंत्रण दे अथवा नहीं दे आ जाए भाग ले, किंतु हम उदार है इसलिए नंद महाराज के हम क्या देंगे, निमंत्रण करें, निमंत्रण भी केवल निमंत्रण नहीं है, हम रथ भी है प्रेरण करेंगे है? देखो हम अपने रथ लेकर भी जा रहे हैं, आइए महाराज है अपने पुत्र दैत्य के लेकर के इस महान उत्सव में धनुष यज्ञ में भाग लीजिए। भाई कोई तुम तो चिट्ठी लिख देते हैं, कैसे आएंगे, तुम अपने कार में आ जाओ, कैसे आ तुम जानो है, किंतु कंस क्या कर रहे हैं, बोले नहीं हम तुमके कैसे स्वागत कर रहे, देखो है हमारे सुंदर रथ तुम्हारे लिए हम प्रेरण कर रहे, कितना हम तुम्हारे मित्र है आइए रथ में बैठे, देर करना नहीं चाहिए है, सुबह लग्न पर बिल्कुल आना चाहिए। बस अक्रूर कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, अक्रूर तो भगवत भक्त है, गुप्तचरों के द्वारा अक्रूर के सारे पता लग गया, अक्रूर मन में विचार करने लगे, ये देखो जब किसी के मृत्यु के समय आ जाता है तो वो क्या करता है, जानबूझ करके कालकुट सांपों की जहरीली सांपों के गर्त में क्या करता है, हाथ डालता है, और सांप उसको क्या करता है, काटता है, तात्पर्य क्या है,
एक कंस के मृत्यु थी निकट में आ गया, पाप के घड़ा पूरा हो गया, अभी ये घड़ा फूटने वाला है, है? देखो संसार के जीव पाप करते रहते करते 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 समय आने पर जब फूट जाता है, है? कब तक रहता है? उसी प्रकार अपूर्ण विचार करने लगे मूर्ख कंस, तुम्हारी मृत्यु के घड़ी तो आई गया, मृत्यु तुम्हारे मानो सिर पर मन तुम कृष्ण बलराम के तुम मथुरा से एक वृंदावन से मथुरा, ठीक है, भगवान लीलाधारी लीला पुरुषोत्तम लीला उनकी करनी है आगे की लीला है। अक्रूर विचार करने लगे, मैं निषेध करने तो होगा ही नहीं कुछ, हो सकता कम से मुझे भी मना मार डाले, है? दुष्ट व्यक्ति कभी विश्वास करना नहीं चाहिए, है? ये सर्प जाती है, खल जाती है, है? सांपों के प्रति कभी विश्वास होना नहीं चाहिए, कब ना काट दे, अगर सांपों के साथ खेलना उचित नहीं है, इसलिए अक्रूर प्रातः काल में बस रथ लेकर के चल पड़े और मणि मणि विचार करने लगे, मेरे तो सौभाग्य है गोविंद के दर्शन है अयनी परमो लाभो, मेरे तो परम सौभाग्य है कृष्ण संग पर ब्रह्म भगवान है परम पुरुष के दर्शन करेंगे, और साथ ही साथ क्या कृष्ण बलराम मुझे चाचा चाचा कह करके मेरे गलवर्धन देंगे, मेरे गोद में बैठेंगे? इस प्रकार अक्रूर प्रातः काल में उठ करके बस रथ लेकर के चल पड़े और रास्ते में चलते चलते अनेकों जो है कृष्ण बलराम की कथाओं जो है स्मरण करने लगे। अक्रूर गमन लीला आदि जो बहुत सुंदर है, चल जाने और चलते चलते नंद गांव के समीप आगे जहां पर देखा कृष्ण के चरण चिन्ह, चरण पहाड़ी जिसको कहते, आप वो समझते कृष्ण के चरण चिन्ह गायों की खुरों की चिन्ह आदि देख करके बस लोटपोट खाने लगे, स्तुति आदि करने लगे। इसके पश्चात अक्रूर नंदालाई में प्रवेश किया, कृष्ण बलराम जानते नहीं थे तथापि सुना अक्रूर के बारे में, चाचा चाचा कह करके आज परब्रह्म भगवान सर्वंतर जानी, अक्रूर ने मन ही मन विचार कर रहा था क्या कृष्ण बलराम मुझे चाचा चाचा कह करके मेरे पास आएंगे, उनके ऐसे सुंदर मुखारविंद मेरा दर्शन होगा, इसलिए सर्वंतर जानी भगवान कृष्ण बलराम अक्रूर के स्वागत, और नंद महाराज भी अक्रूर के जो है सुंदर आदर आप्यायन करके बैठाया, और अंत में अक्रूर जी मथुरा के धनुष यज्ञ के बारे में सुना है। नंद महाराज के कहने लगे कृष्ण बलराम जो है उस धनुष यज्ञ में भाग लेना चाहिए, इस कथा सुनते नंद महाराज कहने लगे कैसे हमारे बाल गोपाल कैसे जाएंगे, नहीं नहीं कृष्ण बलराम वृंदावन छोड़ करके कहीं जाएंगे। इधर अक्रूर विचार करने लगे कम से कम पाप भर गया उसके, मृत्यु तो होना चाहिए, इसलिए अक्रूर ने कहा कि एकांत में कृष्ण बलराम के जो है बुलाया और बुला करके उनकी क्षत्रिय भाव को जो है प्रकट कराने लगे, कहने लगे देखो कृष्ण तुम्हारे माता पिता वास्तव में देवकी और वसुदेव, कृष्ण कहने लगे कभी हो सकता है मेरे तो माता नंद जसोदा है, हम विश्वास नहीं करते। तो अब अक्रूर ने कहा देखो नंद महाराज के मित्र तो वसुदेव महाराज,
इसलिए मित्र होने के नाते वसुदेव महाराज तुम्हारी पिता भी लगता है। चलो इसी प्रकार अक्रूर जी कृष्ण बलराम को जो है प्रोत्साहित करने लगे, कहने लगे देखो कृष्ण कंस कैसे दुराचार है, देवकी वसुदेव के छत पर बड़े बड़े पत्थर रखे, ना जाने कितने कष्ट दे रहे हैं, कंस ऐसे दुराचार है, अपने पिता उग्रसेन की भी बंदी बना करके रखे, सारे मथुरा नगरी सब उजाड़ हो गए, सब भक्त लोग चले गए, कंस ऐसे दुराचार है, टैक्स ऐसे लेते हैं, कौर लेते हैं, अपने मित्रों के साथ दुराचरित करते, शराब पीते हैं, क्या क्या काम करते, तुम चलो कंस के बध करो। बस इतने सुनते ही कृष्ण के जो है जोश आ गया और कहने लगे देखो तुम क्षत्रिय हो, क्षत्रिय के कर्तव्य क्या है, अस्त्र धारण करना, देखो मेरे पास धनुष यज्ञ होगा, तुम उस धनुष यज्ञ में तुम अनेक प्रकार रणकौशल भी दिखा सकते हो। बस इतने सुनते ही कृष्ण के इतने जोश आ गया और आकर के नंद महाराज के गोद पर बैठ करके कहने लगे पिताजी हम दोनों जाएंगे मथुरा जाएंगे, देखेंगे कैसे धनुष यज्ञ होता है, कैसे बड़े बड़े वीर लोग कैसे रण कौशल युद्ध की कला कैसे दिखाते हैं, जैसे वायु सेना होते ना युद्ध नहीं होता है वो क्या करते हैं कला दिखाते हैं, एक साथ में आपने देखे होंगे आकाश में 10-20-25 जो है विमान कैसे चलते हैं कैसे गिरता है ऐसे गिरता है दिखाते हैं रण कौशल ठीक उसी प्रकार कृष्ण बलराम कर्ण के पिताजी हम जाएंगे देखेंगे वहीं पर बड़े बड़े वीर लोग कैसे रण कला कैसे दिखाते हैं युद्ध की कला कैसे दिखाते हैं हम देखेंगे। बार बार कहने लगी गोविंद के वचन सुन करके नंद महाराज ऐलान कर दिया घोषणा कर दी काल प्रातः काल में कृष्ण बलराम अकुर के रथ पर बैठ करके मथुरा के ओर प्रस्थान करेंगे। बस इतने कथाई इतने समाचार मानो आग के भांति जल्दी जल्दी सारे ब्रज में फैल गया, सब ब्रजवासी लोग रो विशेष करके गोपियां रोने लगी भाभी विरह में भाभी भावन और भाव विरह लिखा है गोपियां रो पड़ी अहो विदाता तवन कोचित दया संजोग मैत्री प्राणये नवा। गोपियां अपने अपने सखियों के साथ बैठ करके रोने लगी करे अहो विधाता तवन कोचित दया, हे विधाता ब्रह्मा सृष्टि करता हमारे प्राण ग्रंथ गोविंद कितने सुंदर रूप में प्रकाश करा प्रकट करा है और तुम कैसे निष्ठुर हो उनके साथ हमके प्रेम भी कराया और प्रेम परिपक्व होने के पहले छीन लो कैसे तुम निष्ठुर हो क्या तुम्हारी हृदय में दया नाम से कोई वस्तु नहीं है। इसी प्रकार गोपियां कई श्लोकों के द्वारा अपने भाव को उद्गार कर व्यक्त आदि करने बहुत सुंदर इस प्रसंग भी गोपियों की भावी विरह की कथा। इसलिए हमारे आचार्य पाद कहते हैं तीन प्रकार के विरह ब्रज में दिखाया गया, एक भावी विरह एक भावर विरह और एक भव्य विरह। चलो आगे कथा सुनाता हूं। प्रातः काल में अकुर के रथ पर बैठ करके कृष्ण और बलराम जब मथुरा के ओर प्रस्थान करने लगे गोपियां रो पड़ी, सारे गोपियां अक्रूर के रथ के चारी तरफ घेर लिया जाने नहीं देंगे, कृष्ण हमारे प्राण प्रियतम है, शरीर में यदि प्राण नहीं रहे तो शरीर के मूल का क्या है, कृष्ण तो हमारे जीवन स्वरूप है प्राण स्वरूप है। गोपियां अक्रूर के रथ के चारी तरफ लेट गई,
किंतु अपूर्ण ने किया कि महान कुशलता के साथ वृक्ष पाठ उन्होंने किया कि रथ को इधर उधर घुमा करके बस लेकर के चल गए। नंद महाराज भी उस धनुष यज्ञ में भाग लेने के लिए दूसरी छोकरे पर दुग्ध जात द्रव्य आदि लेकर के चले। सखा लोग भी चलने लगे कृष्ण बलराम के पीछे पीछे। कुछ में मथुरा प्रवेश करने के पहले सुबल सिद्धाम कृष्ण के कहने लगे, कृष्ण तुम कंस के मारोगे? अरे क्यों नहीं, हम मार डालेंगे। अरे हम लोग ने सुना कंस के विशाल शरीर है, जिगेंटिक बॉडी है, अब तुम तो इतने छोटा है, एक शेर और एक चूहे में कभी लड़ाई होता है? कृष्ण कहने लगे, अरे सारे तुम जानते नहीं कंस के शरीर कितना, बहुत बस विशाल शरीर है, तो हम भी शरीर के विशाल कर लेंगे, उससे क्या होता है? लड़ाई तो होता है किससे? समान एक जैसे होता है। कृष्ण कहने लगे, शिवल सुदाम मैं चूहा नहीं हूं, मैं भी शेर के भांति विशाल शरीर प्रकट कर लेंगे। ये कोई कर सकता है? कैसे करोगे? हमने सुना सुबल सुदाम कहने लगे, हमने सुना कंस तो विशाल शरीर है, जिगेंटिक बॉडी, विशाल शरीर। कृष्ण बोले, हम भी शरीर के बड़ा करते, पर कैसे करें दिखाओ। बोले कृष्ण ऐसे ऐसे किया, विशाल विष्णु है, दीर्घ विष्णु जी से बात। सुबल सुदाम देखने लगे, हाँ सखा शाबाश, देखो यहां पर एक कथा बताता हूं। अर्जुन के रथ पर भगवान गीता में क्या दिखाया, विश्वरूप दर्शन कराया है, विशाल स्वरूप दर्शन कराया है, काल स्वरूप अनेक स्वरूप दर्शन कराया है, और देखते ही बस अर्जुन ने क्या की, हाथ जोड़ करके रथ से कूदे और स्तुति करने लगे। सफेति मत्वं प्रसवं जदुक्तं हे कृष्ण हे जादव हे सखेति। अर्जुन कहने लगे, हे कृष्ण मेरा गलती हो गई, आपको मैंने अपने मित्र कह करके सखा कह करके हंस परिहास किया है, किंतु आप तो मेरा सखा नहीं है, आप तो स्वयं भगवान हैं, स्तुति आदि करनी है, विश्वरूप दर्शन। देखो अर्जुन स्तुति आदि करने, किंतु देखो यहां पर सुबल सुदाम विष्णु के इतने विशाल, जिसको दीर्घ विष्णु कहा जाता है, है? विशाल संघ चक्र गदा पद्मा है, देख करके सुबल सुदाम स्तुति नहीं किया और पीठ पर थपथपाने लगे, सारे हां तुम कम से कम मार सकते हो, इसी की कहा जाता है शुद्ध सख कहा जाता है, है? शुद्ध सख रस में ऐश्वर्य देखने पर भी वो विस्मित नहीं होते, आश्चर्य प्रकाश नहीं करते, ना कुछ करते। आइए कथा में आगे बढ़े। कृष्ण बलराम कहते आज मथुरा दर्शन करेंगे, कैसे मथुरा नगर ये है, रथ बैठ करके मथुरा नगरी दर्शन करें, वृंदावन गोचारण भूमि गांव जैसे है, और मथुरा नगरी कहा जाता है, सुंदर रूप में सजाया कहा जाता है, बड़े बड़े धनी लोग रहते हैं, बड़े बड़े मकान है, अट्टालिका है, अट्टालिका है, अनेक बड़े बड़े सौध रहते हैं, पैलेस, अनेक प्रकार के एंटरटेनमेंट रहता है, उसी के कहा जाता है शहर कहा जाता है। और वृंदावन क्या है, तो चारों भूमि है, अरे सारे तारे ऐसे लोग बात करने वाले होते गोचारण में है, और मथुरा नगरी कहा जाता है, ऐश्वर्य भूमि। इसलिए कृष्ण बलराम विचार करने लगे मथुरा के दर्शन करे कैसे है। देखो कथा के संक्षेप में बता दूं, आज तो विराम ही देना पड़ेगा इस समय के बाद।
कृष्ण बलराम आगे जब बढ़े, कंस के द्वारा ही पहली सब स्थिर करके रखा है कुबराई हस्ती। बस वो हाथी को पहले से क्या पिलाया? मदिरा पिलाया। और उन्मत्त हाथी कुबराई हस्ती कृष्ण बलराम की तरफ आने लगे। और कृष्ण बलराम ने क्या की, देखो हाथी को जो है पकड़ लिया। कृष्ण मानिवा ने विचार करने लगे, रसिक आचार्य जी कहने लगे, देखो हमारे मामा मामा जी कम से मामा लगते हैं ना, अच्छा मामा जी के पास जा रहे हैं है? और मामा राजा भी है, है? तो कुछ दक्षिणा देना पड़ेगा कि नहीं है? और राजा के पास थोड़ी दो चार पैसे थोड़ी चढ़ाएंगे ना, गन्ना के एक डंडा लेकर के मामा जी ये लीजिए बताए क्या? हाँ भाई है सुगर कैन थोड़ी दिया जाएगा है? भाई मामा जी क्या है, कम से राजा है, है? और राजा की क्या देना चाहिए, उपहार देना चाहिए है? दो पांच पैसा थोड़ी दे देगा है ना, ये केवल एक गन्ना को उठाओ और फिर मामा जी एक गन्ना खाइए गन्ना छुपाइए, ऐसे होता है नहीं भाई। मामा जी राजा है, राजा के अनुसार उनको क्या देना चाहिए, उनके अनुसार उपहार भी देना चाहिए है? पर जो जैसे व्यक्ति है उस व्यक्ति के अनुसार उसके तो उपहार दिया जाता है, है कि नहीं? अब बताओ है? आप अपने जैसे मित्र होता है उस मित्र के पास जाओगे तो उस मित्र के तो उसी प्रकार उपहार दोगे है? तो उसी प्रकार कम से विचार करने लगे, भाई सबसे कीमती मूल्यवान वस्तु क्या है, सोने जहरत से मूल्यवान वस्तु क्या है, क्या है? हस्ती दंत, क्या बोला? हस्ती दंत, हाथी के दांत जो है बहुत सोने चांदी से भी महामूल्यवान। इसलिए कृष्ण बलराम विचार करने लगे, देखो है आइवरी है, इसलिए ये कुबरा हस्ती के मार करके इसको दोनों दांतों को उखाड़ लेते हैं और उखाड़ लेकर कम उखाड़ कर कम चलेंगे है? मामा के उपहार देने के लिए, मामा है राजा है ना मथुरा के राजा है, देखो हम लोग ग्वाल होने पर भी आपके कैसे उपहार दे रहे हैं, लोग तो सोने चांदी देते हैं, हम आपको क्या दे रहे हैं, हस्ती दंत आप है। देखो कृष्ण ने क्या की, वो कुबलाई हस्ती को भी बध किया है, कुबलाई पूरा हस्ती को बध किया और देकर के बस आगे चलने पड़े, लोगों के दिखाने लगे, बहुत सर्ज वीर्ज के साथ है चले आगे बढ़े। आगे गए गए तो मैंने कहा कौन कौन मिला है, चानुर मुस्टिक है तौल और सुत, वो भी अरे कुश्ती में तो लड़ो है। बस कृष्ण बोले अच्छा, कृष्ण बलराम ने क्या कि देखते देखते चानुर मुस्टिक भी पछाड़ दिया मां। इसके आगे कृष्ण चलने लगे है, करे मामा के साथ मिलना है, है सुना है राजा है राज वेश में रहता है, हम ग्वाल वेश में जाए तो ये ठीक नहीं गया है, एक धोबी जा रहे थे कपड़ा लेकर है, करे देखो तुम्हारे पास तो बहुत सुंदर सुंदर कपड़ा है, हम दोनों के पहना दो ना। धोबी गुस्सा हो गए, धोबी गुस्सा के गाली देने लगे और कृष्ण ने ऐसे थप्पड़ मारा, बस वो धोबी भी नीचे चला गया है? है? और एक कृष्ण आगे चले विचार करें, अच्छा देखा क्या, एक सुंदरी चल रही थी, कौन कुब्जा, कुब्जा सुंदरी का सुंदरी थी नहीं है ना, देखने कुरूपा थी, कंस के जो है अंगराग करने वाली थी, कंस अंगराग है कहने लगे। कृष्ण भी बहुत है रसिक भी है, कृष्ण आगे पीछे बलराम, कृष्ण कहने लगे सुंदरी
जा देखा तो उनके आगे तो कोई नहीं है, पीछे गए, घूम करके देखा दो बालक आ गए। रुक जा, फिर कृष्ण कहले सुंदरी, रुक जा, कहते कौन, किसको बुला रहे हो? नहीं आपका। अच्छा, हम तो सुंदरी ना, कोई भी बात नहीं है, तुम सुंदरी बना देते हैं। देखो हमें कुछ अंदर आग करा है। कुब्जा उस समय कृष्ण ने कहा कि बस, कुब्जा कैसा टेढ़ी था है, इसमें कूद। भगवान ने कहा कि उसकी पैर के अंगूठी ऊपर एक पैर रख दी और हाथ को टेढ़ी पर ऐसे लगाया, दूसरे हाथ के पीछे लगाया तो बिल्कुल वो सीधी हो गई है। देखो है? और अंत में कुब्जा ने गोविंद के लिए सुंदर रूप में भी अंगराग भी कराया है। आगे चली भगवान, फिर कंस अपने सेनाओं के द्वारा घिरे हुए थे और कृष्ण बलराम ने किया कि उसके भेद करके आगे गए। चारों मुष्टि के वध करने के पश्चात कब छलांग लगाई और कंस इतने ऊंचे आसन पर बैठे हुए थे, बस जाकर के कंस के बाल को पकड़ लिया है और घिसकते हुए नीचे उतार दिया उनसे। इस संदर्भ में श्रीमद् भागवत में सुखदेव गोस्वामी पाद गाते महाराज परीक्षित जब कृष्ण रंगालय में प्रवेश करने लगे, देखो उसी सभा में, कंस के सभा में 12 प्रकार के भावों के रसों के व्यक्ति बैठे हुए थे, सब कृष्ण के अलग अलग रूप में दर्शन करने लगे। जो सखालु कृष्ण के सख रूप में दर्शन करने लगे, जो वात्सल्य भाव में मातृस्थनीय थे वे गोविंद के छोटे बालक के रूप में दर्शन करने लगे, जो गोपियां थी युवती कृष्ण के साक्षात काम रूप कामदेव के रूप में दर्शन करने लगे, बड़े बड़े राजा लोग जहां पर बैठे हुए थे कृष्ण के भी देखा है, अति बलवान राजा जैसे। और कौन सा क्या देखा, साक्षात भोजपति मृत्यु साक्षात भोजपति कंस। कृष्ण के क्या देखा, साक्षात काल स्वरूप मेरे सत्र। देखो यहां पर भी गौरवसिंह का और भी वर्णन है, उसके पहले दिन कंस अनेकों प्रकार कुछ सपना आदि भी देखने लगे, सोते हुए सपना आने लगे उनके है। देखो है, वो कभी गधे के ऊपर बैठे हुए हैं और उनके मुंह पर लाल कपड़ा बांध दिया, घी डाल दिया, जैसे हम आहुति देते हैं ना है, नारियल के लाल कपड़ा बांध करके गए, उसी प्रकार वो देखने लगे। ना जाने कैसे कैसे कुछ सपना आदि देखने लगे, सोते हुए विष्णु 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 आ रहे, विष्णु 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 मुरी मार रहे। देखो मृत्यु के समय जब आता है ना, अनेकों को कुछ सपना भी आ जाता है। देखो यह पर कार्य कृष्ण कब छलांग लगाई और कंस के बाल को पकड़ लिया है और ऐसे मुंबर मुक्का मारा, बस कंस के प्राण वायु उड़ गए और फिर घिसकते हुए लेकर के चले, जिसे कंस खार भी कहा जाता है। आप जाइए मथुरा में, मथुरा के बिल्कुल हमारे मंदिर के पीछे एक नाला है, जिस नाले में कुएं पर कृष्ण बलराम कंस के जय मृत शरीर के घिसकते हुए लेकर के चले और जाकर के जमुना की घाट पर स्नान किया और थोड़ा पर विश्राम किया, इसलिए उस स्थान के नाम कहा जाता है क्या, विश्राम घाट भी कहते हैं। इस प्रकार कृष्ण बलराम मथुरा में कंस को वध किया, कंस के वध करने के पश्चात उदार चित्त भगवान कृष्ण पहले कंस के पिता उग्रसेन के जो है कारागार से मुक्त कराया और स्वयं मथुरा के राजपद में उसको बैठाया, राज तिलक। कृष्ण कैसे उदार है, स्वयं राजगद्दी में नहीं बैठे, उग्रसेन के जो है वृद्ध उग्रसेन के
मथुरा की राज सिंहासन दे दिया है। और देवकी वसुदेव के जो है कारागार में गए और कारागार में जाकर के उनके सारे श्रृंखल के जो है जंजीर के जो है मुक्त कराया है। और उस समय देवकी वसुदेव कृष्ण बलराम को देख करके स्तुति आदि करने लगे। कृष्ण बलराम देवकी वसुदेव के जो चरण स्पर्श करने के लिए गए किंतु देवकी वसुदेव मना कर दिया। क्यों? देवकी वसुदेव जानते हैं ये कृष्ण हमारे पुत्र होने पर भी है कौन? साक्षात भगवान नारायण भगवत बुद्धि है। पुत्र भाव रखते हुए पर भी ऐश्वर्य बुद्धि किसमें है? इसे कहते हैं वो वात्सल्य क्या है? ऐश्वर्य युक्त वात्सल्य कहा जाता है। आइए कथा में अभी की कथा में वर्णन करता हूं, समाप्त हैं पर है। इसके पश्चात देवकी और वसुदेव मन ही मन विचार करने लगे कृष्ण जानना जनी मथुरा छोड़कर के वृंदावन चले जाए, इसलिए देवकी और वसुदेव जल्दी जल्दी कृष्ण बलराम के जो है उपवित संस्कार कराया है, जो जनेऊ संस्कार कराया और जनेऊ संस्कार करा करके जल्दी जल्दी मथुरा से बहुत दूर उज्जैनी वहां पर भेज दिया संदीपनी के आश्रम में 64 दिन में 64 विद्या आदि अभ्यास करने के लिए। क्यों? देवकी वसुदेव विचार करने लगे मथुरा वृंदावन बहुत दूरी नहीं है, समाचार तो लोग लेते रहेंगे, इसलिए नाजनी कृष्ण वृंदावन चले जाए। इसलिए देवकी वसुदेव ने क्या की जल्दी जल्दी कृष्ण और राम को उपनीत उपनयन संस्कार करा करके जब संस्कार करा करके विद्याभ्यास के लिए बहुत दूर वहीं पर भेज दिया संदीपनी के आश्रम है। और कृष्ण बलराम वहीं पर गुरुगृह में रह करके 64 दिन में 64 कला विद्याभ्यास किया। वहीं पर सुंदर भी सुदाम विप्र के साथ उन्होंने मित्रता की, ये कथा भी बहुत सुंदर है, वो तो सुनने के रोचक है। इतना सुंदर सुदाम विप्र की जो कथा सुखदेव गोस्वामी पाद सुनाया है। इसके पश्चात कृष्ण बलराम गुरु दक्षिणा भी दिया है, गुरु गृह में रहकर जो विद्याभ्यास किया इसके गुरुदेव की दक्षिणा दिया। गुरु दक्षिणा गुरु माता ने कहा उनके पुत्र जो है स्नान करने के लिए गए लौट करके नहीं आए। कृष्ण ने क्या की समुद्र में गए वहां पर असुर के शंखासुर को वध किया किंतु उससे नहीं मिला। फिर जमालोक से जम लोक से जो है गुरुपुत्र के लेकर के आकर के गुरु माता के भेंट दिया, ये समस्त सुंदर वर्णन भी कह गया। इसके पश्चात कृष्ण बलराम मथुरा में प्रवेश किया। इसके आगे कथा वर्णन करता हूँ, थोड़ा कीर्तन हो जाए और इसके बाद हम आरती भी करेंगे क्योंकि आज हमें फ्लाइट पकड़ना है, इसलिए जल्दी हमें कार्य के समाप्त भी करना पड़ेगा। बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, जय श्री राम। ओ सखरी मेरे मन अभिलाषा हो मदन मोहन के गुण गाओ, सखरी मेरे मन अभिलाषा हो मदन मोहन के गुण गाओ, मदन मोहन के गुण गाओ। Thank you.
सुंदर लीला आदि करने लगे। मथुरा में पधारे और देवकी वसुदेव कृष्ण बलराम के आगमन पर बहुत
सुंदर रूप में उत्सव भी मनाया, मथुरा नगर की भी सुंदर रूप में सजाया। और कृष्ण जब मथुरा में रहने लगे और कंस मर जाने के पश्चात उनके दो पुत्रियां विष करके अस्ति और प्राप्ति, ये जरासंध भी जो है बेटियां थी, और जाकर के अपने पिता जरासंध के निकट उल्टी सीधी अनेक बातों की कहने लगे, जिससे जरासंध तम तमाते हुए क्रोधित होकर के मथुरा को बार बार आक्रमण करने लगे। स्वयं भगवान इस संसार में आते हैं असुरों के निधन करने के लिए, जिसकी कथा को बार बार मैं स्मरण कराता हूँ। परित्राणं साधुनां विनाशाय च दुष्कृतम्। इसलिए स्वयं भगवान विचार करने लगे, जे जरासंध की जी मार दूं तो और तो असुर रह जाएगा। कृष्ण भगवान है, सब कुछ कर दे, कुर्तुम अकुर्तुम उन्नता कुर्तुम जो समर्थ सब भगवान इतिवाच्य। किंतु विचार करने लगे, ये जरासंध के द्वारा ही सारे असुरों को मथुरा में आ गया और मैं सारे असुरों को उसी प्रकार मार डालूंगा। इसलिए स्वयं भगवान यही विचार करने लगे और जरासंध 17 बार मथुरापुरी के बार बार आक्रमण करने लगे और कृष्ण बलराम बस देखते देखते सबको पछाड़ दिया। और इधर एक ही कथा भी सुखदेव गोस्वामी पाद कहते हैं, कृष्ण जब मथुरा में रहने लगे, वृंदावन यानी ब्रज की स्मृति होने के नाते ब्रज की भावना में डूब गए, रोने लगे और ब्रजवासियों की विरह आदि कथा स्मरण करने लगे। इसलिए कृष्ण ब्रजवासियों की सांत्वना देने के लिए उद्धव के भेजा, जिसे उद्धव ब्रज प्रस्थान प्रसंग भी हुई बना, इसकी उद्धव संवाद कहा जाता है। कोई बहुत मधुर लीलाएं कथाएं है। आइए जिस कथा हम वर्णन करते जा रहे हैं, इसी प्रकार कृष्ण बलराम जरासंध के सारे अक्षौणी नहीं कितने अक्षौणी सैन्यों के परास्त कर दिया। कृष्ण विचार करने लगे, यदि मैं वृंदावन चले जाऊं और उग्र से वृद्ध राजा है, कहां देखभाल कर पाएंगे। इसलिए कृष्ण विचार करने लगे, जब तक मथुरा की स्थिति ठीक नहीं हो जाए तब तक हमें यहां रहना पड़ेगा। नंद महाराज जी सखा तो सब लौट करके चले गए, किंतु कृष्ण नंद महाराज को बोले, पिताजी मैं थोड़ी सी दिन यहीं पर रह करके मैं ब्रज आ ही जाऊंगा, मानो आ ही गए। तो इसी प्रकार कृष्ण नंद महाराज और सखा को संतना दे करके सबको जो है ब्रज भेज दिया और स्वयं बलराम के साथ मथुरा में रहने लगे और असुर निधन आदि करने के लिए मथुरा में रहे और जरासंध के हजारों कितने अक्षौणी सैन्य के उन्होंने पछाड़ दिया। और इस प्रकार जरासंध 17 बार जब आक्रमण करने लगे और इसके बाद अंतिम आक्रमण से 18 बार जब आक्रमण करने लगे, कृष्ण ने किया कि सारे मथुरावासी को लेकर के द्वारका पहुंचे, जहां समुद्र के बीच में, और वहीं पर विश्वकर्मा के द्वारा सुंदर द्वारिका पुरी भी निर्माण भी कराया है। वो भी प्रसंग बहुत सुंदर हमारे आचार्य बात वर्णन करते हैं। रातों में मथुरा के पुरी लोग सब जब सोए हुए थे, कृष्ण जोग माया के द्वारा सारी मथुरा पुरी को कहां लेकर गए, द्वारका पुरी समुद्र के बीच में जहां पर बड़ी बड़ी लहरियां आ रही। मथुरा के लोग जब प्रातः काल में उठा देखा तो बड़े बड़े समुद्र के बीच में बड़ी बड़ी लहरियां आ रही, रास्ता है नहीं, कहां जाना है। इसने जोर जोर से भाई भीत होकर चिल्लाने लगे, दार कहां है, दार कहां है। इसने नाम ही पढ़ गया क्या, बोलो द्वारका पुरी की जय।
इसके पश्चात कृष्ण वहीं पर महिषियों के साथ रुक्मिणी सप्तभामा नकुल आदि विवाह किया 16108 है, महिषियों के साथ विवाह किया है और अनेकों प्रकार के जो है लीला आदि करने लगे और उसनों के बौद्ध आदि करने लगे है, जिसमें हमारे सुखदेव गोस्वाद द्वारका लीला भी बहुत सुंदर में वर्णन किया गया है। बहुत समय तो बहुत चाहिए, अभी तो हमें समाप्त करना है, 6:30 बजे आरती की समय रखा गया है। चलो दो शब्द में बता देता हूं। इसके पश्चात कृष्ण द्वारिकापुरी में अनेकों लीला आदि करने लगे और जिसके पश्चात कृष्ण विचार करने लगे इस लीला को संवरण करके नित्य गुरु नित्य धाम में जाना, इसलिए कृष्ण भी समस्त द्वारिका वासियों की भी कैसे ले जाए उसके लिए लीला भी करने लगे, क्योंकि भगवान की इच्छा में एक पत्ता भी हिल नहीं सके। उसमें ऋषि साहबों के द्वारा सारा द्वारिका पुरी के जो है ध्वंस भी कराया और अंत में स्वयं भगवान प्रभास में गए और जाकर के बैठे पेड़ के ऊपर और उद्धव वहीं पर पहुंचे और उद्धव के साथ बैठ करके अनेक उपदेश दिया। भगवान स्वयं कहने के लिए देखो उद्धव तुम जल्दी जल्दी ही जाओ और जाकर के मेरे प्रिय परम भक्तों के तुम समाचार दो, मैत्री आदि ऋषि विदुर आदि मेरे समाचार पाने के लिए तड़प रहे हैं, तुम जाओ जाकर के मेरी समाचार आदि दो। विदुर मैत्री आदि संवाद प्रसंग भी बहुत सुंदर है और अंत में कृष्ण वहीं पर पेड़ पर बैठे चिंतन आदि करने लगे। एक स्वरूप में कृष्ण सारे अपने नित्य परिकरों के जो है नित्य धाम में भेज दिया और एक स्वरूप में कृष्ण वहीं पर पेड़ के ऊपर बैठे और दूर से कोई एक वैद्य जो है कृष्ण के चरण को देख करके सोचने लगे ये कोई हिरण के मुख है और दूर से वो वैद्य ने कहा कि बाण छोड़ा जिससे भगवान शरीर छोड़ दे, ऐसी कथा प्रसंग है किंतु ये सत्य में इसी की कहा जाता है मोहन असुर मोहन लीला कहा जाता है। क्यों मैंने कहा भगवान के दो प्रकार की लीलाएं होती है, एक भक्त की प्रेम बढ़ाने के लिए प्रेम आस्वादन प्रेम बढ़ाने के लिए और दूसरी जो है जो अभक्त है उनकी वंचना करने के लिए भगवान ये भी लीला करते हैं। क्यों गीता में भगवान कहते हैं आत्मा की मृत्यु नहीं है जन्म नहीं है, न जायते न मृयते, आत्मा के जन्म में नहीं मृत्यु नहीं है, न जायते न मृते कदाचित हुत्ता भू अधुनित्व शाश्वत वयम न हन्नते हन्नमाने शरीर, आत्मा की जो मृत्यु नहीं है आत्मा की आत्मा परमात्मा स्वयं भगवान कृष्ण उनके मृत्यु कैसे होगी, जिससे गीता में भगवान कहते हैं वायु जिसे स्पर्श नहीं कर सकते हैं जल जिसको पानी जिसको श्वसन नहीं कर सकते हैं है? और वही आत्मा की आत्मा कौन स्वयं भगवान कृष्ण परमात्मा है, क्या वो वैद्य के द्वारा वैद्य के तीर के द्वारा भगवान शरीर छोड़ देंगे ये कैसे समझ, ये तो कहा जाते हैं मोहन लीला कहा जाता है दूसरे के अभक्त के लिए मोहित करने के लिए, किंतु वास्तव सत्य नहीं तथापि लोक दृष्टि में दिखाते हैं कि भगवान शरीर छोड़कर चले गए और उनके भी दाह संस्कार की कथा भी सुनाया जाता है, तो ये समस्त लीला भी वर्णन किया गया और फिर वर्णन करके परीक्षित महाराज की सभा में सुखदेव गोस्वामी पाद कथा श्रवण कराया और अंत में सुखदेव गोस्वामी पाद जब चले गए तो उस समय साक्षात तक्ष जो है एक फूलों के अंदर में आकर के परीक्षित महाराज को काटने लगे, ये भी कथा भी प्रसंग है किंतु वास्तव रूप में परीक्षित महाराज नित्य स्वरूप में
भगवत धाम में चले गए। ऐसे ऐसे अनेकों लीलाएं हैं, ये समस्त कथा वर्णन है। अंत में परीक्षित देव शुद्ध गोस्वामी पास सोनकादि ऋषि के निकट द्वादश स्कंध की द्वादश स्कंध की भी कथा भी श्रवण कराया। कलिजुग के वर्णन कैसे है, अर्थात कृष्ण सधाम पोगते, जिसमें मैं एक प्रश्न पर पहले दिन कहा था जब कृष्ण जब सधाम में चले गए उस समय धर्म किसको आश्रय लिया, इसी के कहते हैं कृष्ण जब सधाम में चले गए उस समय स्वयं धर्म किसको आश्रय लिया, बोले भागवत धर्म का आश्रय लिया। क्योंकि जब स्वयं भगवान जब अंतर्ध्यान हो गए और जीवों के कल्याण करने के लिए स्वयं भगवान भागवत रूप में प्रकट हुए, इसी भागवत धर्म के जो आश्रय करते हैं वही जीव भगवान की प्राप्त करते हैं। इसलिए कलयुग में एक ही कर्तव्य क्या है, भागवत धर्म आश्रय करना। उस भागवत धर्म की मूल तात्पर्य क्या है, नाम संकीर्तन है। यही नाम संकीर्तन की कथा श्रीमद् भागवत में प्रारंभ में कहा गया है। श्रीमद् भागवत जो आरंभ हुई, बिगिनिंग क्या है, सप्तम परम धीमही, सप्त वस्तु क्या है, स्वयं भगवान, वही भगवान संसार में तीन रूप में हमारे निकट प्रकटित होते हैं, एक नाम रूप में, एक विग्रह रूप में और एक स्वयं रूप में। नाम विग्रह स्वरूप तीनेर नहीं भेद, नाम विग्रह स्वरूप, ये विग्रह जो दर्शन करते हैं ये विग्रह भगवान से अभिन्न माना जाता है। और स्वयं भगवान स्वरूप में भी प्रेमी भक्त के निकट प्रकट होते हैं और नाम के नाम रूप में सभी भक्त के निकट प्रकट होते हैं। इसमें सर्वश्रेष्ठ जो है नाम स्वरूप कहा जाए, इसलिए कहते हैं भागवत धर्म की एक ही तात्पर्य क्या है, नाम स्वरूप, इस नाम महात्म भी दिखाया गया। इसलिए श्रीमद् भागवत में अंतिम श्लोक में भी है यह नाम की महिमा दर्शन कराया है। नाम संकीर्तन जसवाजी, इस नाम के आश्रय करने पर जीव संसार से मुक्त होकर के साक्षात भगवत धाम में चले जाते हैं। इसी कथा को श्रवण कराया, यहाँ पर हम इस कथा को विराम देते हैं। तो विराम देने के आरती होने के पहले मैं दो शब्द बताता हूँ, आरती के लिए प्रस्तुत करें। ये भागवत कथा की सात दिन जो सप्ताह की जो कुछ भी है इसके सभी भक्तों की तो योगदान है, सभी लोगों ने धर्म के क्या बोले काय मन वचन एतावत जन्म साफलम प्राण अर्थ धियो वाचा। भगवान कहते हैं जीवन की सार्थकता किस में है, जो अपने शरीर के द्वारा प्राण शरीर वचनों के द्वारा मन के द्वारा अर्थ के द्वारा भगवान की सेवा करते हैं उस मनुष्य के जीवन सार्थक कहा जाता है। इसलिए भागवत के श्लोक है एतावत जन्म साफलम प्राण अर्थ धियो वाचा, प्राण अर्थ धीय और बचा बचन के साथ। इसमें विशेष रूप में तो योगदान हमारे परम करुणाम वत्सल भाव भी रखते हैं सभी के प्रति, मातृ सर्वे सभी के प्रति कृपा भी रखते हैं, हमें भी कृपा भी रखते हैं। उन्होंने कृपा करके मुझे भी मुझे आसन पर बैठाया हमारे राधा कांती दीदी है, अद्भुत करुणा भी हमें पर रखते हैं, गुरुदेव की कृपा पात्री भी है ऑस्ट्रेलिया पार्थ में इनकी स्थान है। समय समय पर मैं हर साल ऑस्ट्रेलिया में जाता हूँ, इन्होंने कृपा करके अपने गृह में स्थान भी देते हैं और अपने तन मन जीवन सब कुछ देकर के गुरुदेव की भी सेवा आदि करते हैं। केवल मेरे नहीं कोई भी वैष्णव जाते हैं, सभियों की जो है सेवा आदि करते रहते हैं। जीवन की भावना सेवा वृत्ति, इनकी सेवा वृत्ति देख कर के तो मैं भी आश्चर्य कितने सेवा करते हैं।
देखो यहाँ पर 7 दिन इतने सेवा करती है, 7 दिन से कोई पहली तो 5 दिन आ गई है, आकर के किस कैसे प्रचार आदि किया है उनके यहाँ पर, कोई एक विशेष कोई मित्रता भी नहीं, परिवार लोग भी नहीं, बहुत दूर कहा जाते हैं, और वो भी बहुत साल हो गया पता नहीं है, जैसे जैसे मैं सुना तथापि देखो यहाँ पर आकर के गुजराती कच्छ में आकर के उन्होंने अच्छी व्यवस्था आदि की और अपने सभी तन मन जीवन धन सब कुछ लगाया भगवत सेवा में। और विशेष करके कि देखो और एक मैं बताता हूँ, स्थानीय लोगों की यदि जब तक सहायता नहीं हो हम आगे भी बढ़ नहीं पाएंगे, इसलिए इसमें हमारे नरेंद्र प्रभु जी इसके भी विशेष योगदान भी हमारे, इसलिए उनके लिए हम भी विशेष रूप में आभारी है, इसलिए उनके निकट में प्रार्थना करता हूँ। आरती होने के पहले 2 वचन मधुर वचन जो है आशीर्वाद सूचक रूप में हमें प्रदान करें नरेंद्र प्रभु, आरती के लिए व्यवस्था करें। हरे कृष्णा। शुरू शुरू में तो इतना आनंद था और महाराज जी आज आपने हमें रुला दिया है। ये भगवत गीता भगवत कथा कहते हैं ना, हरि अनंत हरि कथा अनंत, फिर भी कहीं तो मंजिलें आती हैं और लोग चले जाते हैं, कारवां चला जाता है, चलता रहता है, ये जीवन भी एक सफर है, एक यात्रा है, और वो यात्रा में हमें चलना है, खुद चलना है। कभी कभी कोई ऐसे सद्गुरु हमें मिल जाते हैं जो हमें रास्ता दिखाते हैं, कहीं हम रास्ता भटक गए तो नहीं है, तो वही बताने के लिए प्रभु खुद ऐसे संदेशवाहक जिसे हम गुरु जी के नाम से जानते हैं पहचानते हैं वो हमें भेजते हैं। और जब ईश्वर की कृपा होती है तभी ही ऐसा संयोग हमें मिलता है। सही मायने में अगर कहें तो आज हम सब, मैं आप सब की ओर से कह रहा हूँ कि हम सब धन्य हुए हैं कि आज हमें ये भागवत कथा का पुण्य फल मिला है। जितने भी लोग हैं भोज में सभी ने बहुत से हमको सहकार दिया, प्रेम दिया, और ये 7 दिन कैसे बीत गए पता ही नहीं चला। ऐसे मन ही नहीं करता था कि यहाँ से निकल के घर को जाएं, कुछ सामाजिक जवाबदारियाँ भी होती हैं, फिर भी दिल तो यानी हमारा हृदय कमल तो यहीं पे रहता था कि तो प्रभु जी क्या गुरु जी क्या कह रहे होंगे, कैसे हमारे लाला का वर्णन कर रहे होंगे। तो आपके लिए तो मैं क्या बताऊं, क्योंकि हमारे शब्द बहुत छोटे पड़ रहे हैं। आपसे बार बार करबद्ध विनंती है गुरु जी कि आप यहाँ सतत आते रहें, हमें मार्गदर्शन प्रदान करते रहें। और क्योंकि देखिए कथाएं बहुत होती हैं, मगर आपने देखा होगा कि 1 पैसे का दान भी यहाँ आपको किसी ने कहा नहीं कि यहाँ इतना लगाओ, यहाँ इतना चढ़ाओ, या इसमें दो उसमें दो। हाँ, ये पूरा खर्चा ये गुरुजी, उनका भक्तमंडल और ख़ास करके हमारी राधा कांति जी उन्होंने उठाया है, तो विशेष धन्यवाद के पात्र तो वो हैं। इतनी निस्वार्थ सेवा बहुत कम देखने को मिलती है, और वही निस्वार्थ सेवा का ही ये परिणाम है कि इतने लोग खींचे चले आते हैं। और हम आशा करते हैं कि अगली बार इससे भी बहुत, गुरुजी ने तो हमें आज सुबह ही कह दिया है कि अगली साल भी हम भुज में कथा करने आएंगे, तो हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं। और न जाने क्योंकि ये शरीर है और शरीर की यात्रा होती है, फिर भी जहाँ भी हमें मौका मिले हम आपके प्रति
कर्मबद्ध रहेंगे, सेवावृत रहेंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण। सभी लोग अपने अपने आसन से खड़े होकर के ठाकुर जी की आरती बोलो। श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय श्री राधे, जय जय राधा रमण हरि बोल। जय जय राधा रमण हरि बोल। सभी गाइए।
श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। श्री हरि नाम संकीर्तन की जय। आज के आनंद की जय। जय जय श्री राधे।